हेलो। नहीं, वो मैं तो डर गया था, वहीं से सुबह से बात करनी शुरू। लेकिन वो भी घबरा गए कि मैं ऐसे टाइम पे आता हूँ। आगे नहीं अभी जानी हम पता नहीं। Okay, I'm trying to share my screen. So नहीं, but I'm trying to share my screen लैपटॉप की स्लाइड्स ताकि साथ आती रहे। What time do we start? It's 3:30. Okay, just give me 2 minutes then. Okay. Hello. Jenny. I don't seem to be able to share my screen, वैसे. No, you should be able to. Well, मेरा I have बस बल्कि डिसेबल किया हुआ मैसेज ये आ रहा है कि होस्ट इज डिसेबल। No, you have been authorized. Okay, let me try again.
can you see me now? Can you see my screen? Yes, we can. There is okay. Application of that's sense. Fine. Is the screen showing up? Slides are in you? My name is Naima Khan. I'm an assistant professor here at SLP. I'll just be helping you, assisting you as much as I can in the session. Salaam, madam. Nice to talk to you. Gigi, wonderful to speak to you. Thank you for your time here. Gigi, aapki screen we can see. We're able to see your presentation. Okay, you can see the screen. You can see me as well as the slide as well? Okay, that's it. Yes, perfect. When do we start? Or should I just start? We're just waiting for a few of our participants to join us. I think probably just in another couple of minutes. I'll be giving a brief introduction, just welcoming you to this platform, and then we can begin. Okay, thank you. Naima, Bishak, start karte hain, ab inko wait. Okay, sure. Assalamualaikum, everybody. On behalf of the School of Law and Policy, I would like to warmly welcome all participants here today. In keeping with UMT's proud tradition of active student engagement, our visionary founder, Dr. Hassan Sohail Murad, the School of Law and Policy is very proud and very grateful indeed to have with us here today Barrister Mohammed Ahmed Qayyum as part of our ongoing guest lecture webinar series. We understand that you are very busy, and so we're very, very grateful that you were able to take the time out of your busy schedule to talk to our students here today. Very briefly, for perhaps our students who may not know, Barrister Qayyum is an advocate of the Supreme Court and managing partner of the renowned law firm Qayyum & Associates, and has over 17 years experience in the legal profession. In addition to this, his early life, he was a gold medalist in HSMH, and after which he went on to do his bachelor's in economics and political science from Columbia University in the United States. He did his law from St. John's College in Oxford, and thereafter was shortly called to the bar at Lincoln's Inn. From the Inns of Court School of Law in London. In his long and illustrious career, he has been secretary of the Lahore High Court Bar Association. And especially during his time he pioneered the lectures program at the Lahore High Court Bar Association and now the Lahore Bar. In addition to his many professional responsibilities, Barrister Qayyum has always taken a deep interest in education of new entrants into the profession, which we all know is something that SLP is very focused on doing, and has extensive teaching experience at both Punjab University Law College and the Institute of Legal Studies. Once again, Barrister Qayyum, thank you so much for your time here. And the subject of today's lecture, just for our students, is unlocking the greatest constitutional remedy, the law of writs. And I think we cannot overstate the importance of this particular topic as our students move from what they know in the classroom, and especially when they enter the Pakistani legal profession. So again, once again, thank you so much for your time and for your for you being able to shed light on this incredibly important area of law. I would just, yes, please. It's my pleasure, actually. Thank you for the lovely introduction. Slightly out of date. It's been 20 years of practice for me now. I beg your pardon. 20 years illustrious experience at the bar. Yes. Would this be, at the outset, would this be an interactive sort of a thing, or would you just like me to actually lecture away? However, I would prefer it to be interactive. Absolutely. However you would like to go about this, I thought we could start, we thought you could start your lecture, and we would moderate the session as and when any student has a question, we'll let you know. And if you would like to take it, then you know, that's up to you. But okay. However you would like to do this. The language, what do you guys prefer, Urdu, Angrezi, or English, or actually Minglish, a mix of the two? Whatever is comfortable for your students, actually. I think our I'd like students, it to be accessible. Yes, absolutely. I think our students are comfortable with both, obviously, both languages. I think Minglish and the combination of Urdu seems to work
best. And I'll be using both then. Let's basically start. The first thing, as Madam has actually introduced, writs are probably the most effective and most useful remedy that is available to an advocate of the High Court. And I mean, in previous lectures, when I've lectured, I basically said ki ye vakilon ke sar ka taj hai ek lihaz se, because it is the most high-powered remedy that is available to you against the most powerful people. Because once you start taking a look at kya writs hoti kya hai aur kya kis tarike se hain, they're principally against the government, afsar sarkar, the most powerful people who have the strength of the government behind them, people performing functions in relation to the affairs of the federation. The civil court wagara to umuman waise hi beech mein Pakistan ke andar civil courts generally you would find ke they're not very functional, they take a long time, they require evidence, or government ke against waise bhi beech mein jana is a huge headache. It's very difficult to get any sort of relief from the civil courts. So basically Pakistan ke andar kam se kam agar aap mere se puche high court ke level ke upar agar aap practice kar rahe ho to 60 to 70% of your practice is going to be about the law of writs, about writs. Article 199 agar aap samajh lete hain to ek tarike se 60 or 70% of wakalat aap apne zehen ke andar rakh lein high court ke level ke upar stuff that you will be doing वो इसके तहत होगा. तो उस लिहाज से तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ही, मगर आम बंदे के लिए और सिटीजन के लिए भी बहुत ये इंपॉर्टेंट है लॉ ऑफ रिट्स, बिकॉज आम बंदे को गवर्नमेंट के अगेंस्ट अगर कोई रिलीफ चाहिए, एज आई वाज पॉइंटिंग आउट, सिविल कोर्ट से तो मुश्किल मिलेगी. तो इट आपको व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट रिट्स इज के इसकी लिमिटेशंस क्या है और किन किन केसेस के अंदर आप रिट्स वगैरह कर सकते हैं और हाईकोर्ट में जाके बंदे को रिलीफ बीच में दिलवा सकते हैं. और हाई कोर्ट के लेवल के ऊपर चूंकि हो रहा होता है रिट के ऑर्डर की अगर कोई वायलेशन वगैरह हो तो कंटेम्प्ट बीच में आ जाती है. अफसर साहिबान भी फिर डरते हैं जब हाई कोर्ट से आप ऑर्डर वगैरह लेके आते हैं, अमूमन इम्प्लीमेंट भी आसानी से हो जाता है. सिविल कोर्ट से आप एलडीए के अगेंस्ट फॉर एग्जाम्पल अगर आपने स्टे लिया हो वो फिर भी तोड़ के चले जाते हैं आपकी प्रेमिसेस वगैरह और फिर कहते हैं देखी जाएगी. सिविल कोर्ट के अंदर तो कंटेम्प्ट होती नहीं, लेकिन अगर हाई कोर्ट का कोई स्टे का ऑर्डर आपके पास आपके फेवर के अंदर है तो अमूमन हर ऑफिसर एक्चुअली प्रीटी मच गोज इन रिस्पेक्ट्स द सेम. व्हाट एग्जैक्टली इज रिट, सबसे पहले तो ये समझने की बीच में इसमें जरूरत है और इसको आज जो हम बीच में बातचीत वगैरह करेंगे आई थिंक वी नीड टू टेक अ लुक एट इट फ्रॉम थ्री पर्सपेक्टिव्स. एक एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो आप सारों ने मैडम हैव दे ऑल स्टडीड आर्टिकल 199 एज येट कॉन्स्टिट्यूशन. जी सम ऑफ आवर स्टूडेंट्स हैव, दिस इज ओपन टू द एंटायर स्टूडेंट बॉडी बट आवर स्टूडेंट्स हैव मल्टीपल कोर्सेज एज़ फार एज़ पाकिस्तान्स कॉन्स्टिट्यूशन इज कंसर्नड एंड दे डेफिनेटली वुड हैव. आई थिंक मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स आर फैमिलियर. Okay, just wanted to actually get a sense of that as well. Again, writ basically ye hota hai ki superior courts, which means high courts, and in certain cases 184(3) agar aap constitution article ka padhein to yahi powers in isi nature ki powers available 184(3) ke andar supreme court of pakistan ke paas bhi hoti hain. Ek to academic tarika hai jo what you guys have done in your classes as well aur kis tarike se beech mein karte hain, ek us point of view se bhi hum isko analyze karenge. But there are two other ways in which I would like you to also consider Article 199. Ek to level hoga jurisprudential level ke upar, so ki what exactly is this doing? Aapne constitution ke andar beech mein padha hoga separation of powers, aapne constitution mein padha hoga checks and balances wagara. What function this goes ahead and performs in the scheme of the constitution? Ek to wo appreciate kijiyega iske andar. और दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ और जो तमाम दोस्तों को मैंने करना है, मेरे लेक्चर का भी इसे बेसिकली मकसद ये है कि सून यू विल बी कमिंग इनटू द प्रोफेशन मोस्ट ऑफ प्रैक्टिस करने के लिए एंड टू ये इमीडिएटली तो नहीं लेकिन दो सालों के बाद जब आपको हाईकोर्ट का लाइसेंस मिलेगा तो यू विल बी एक्सरसाइजिंग दिस पर्टिकुलर रेमेडी. इसके अंदर रिटें वगैरह आप बीच में तैयार करेंगे या इब्तदा के अंदर और लोगों के लिए आप बीच में तैयार करेंगे, तो इट इज़ वाइटल दैट यू अंडरस्टैंड ये क्या है रिट. रिट को अगर आप वैसे बेसिकली इसके अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे बीच में जैसे कि स्लाइड के ऊपर बीच में लिखा हुआ है रिटन ऑर्डर बाय सुपीरियर कोर्ट. सिविल कोर्ट के पास रिट की पावर नहीं है, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के पास भी नहीं, बिकॉज इट्स एन आर्ग्यूएबल थिंग. वैसे 22A, 22B और हेबियस वगैरह नीचे डेलीगेट तो कर दी गई है
डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर, मगर स्ट्रिक्टली स्पीकिंग अंडर द स्कीम ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये पावर सुपीरियर कोर्ट्स यानी हाई कोर्ट और इसकी नेचर की पावर सुप्रीम कोर्ट के पास भी बीच में मौजूद होती है. और ये क्या कमांड करती है, मूवमेंट एक्चुअली मुख्तलिफ पार्टीज को कुछ चीजें करने करनी है या कोई डिक्लेरेशन वगैरह होती है. आप जब 199 पढ़ेंगे मोस्टली इन रिगार्ड्स टू दोज पीपल हु परफॉर्मिंग, इस पे भी आगे जाके बीच में बात होगी कि इम्पोर्टेंट सवाल ये होता है कि किसके अगेंस्ट रिट होती है. जनरली तो भी मैं बीच में बात कर रहा हूँ, लेकिन इम्पोर्टेंट चीज आज के लेक्चर के अंदर ये होगी कि वन थिंग व्हाट यू गाइस नीड टू आल्सो अंडरस्टैंड इज कि प्रैक्टिकली इसको कैसे करते हैं, इसको प्रैक्टिकली क्या इस्तेमाल करेंगे, और प्रैक्टिकली फ्रॉम अ लॉयर्स पर्सपेक्टिव, बिकॉज़ एकेडमिक रीडिंग ऑफ अ पर्टिकुलर स्टैट्यूट या प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज एंटायरली डिफरेंट फ्रॉम हाउ यू स्टडी दैट प्रोविजन एज अ लॉयर. बिकॉज वकील जिस तरीके से पढ़ता है तो, और आपने भी इसको मेरे साथ इसी तरीके से हम अप्रोच करेंगे कि इसका मतलब क्या है, इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या है. स्टैट्यूट आपको अगर ये प्रोविजन ऑफ लॉ जो आर्टिकल 199 पढ़ेंगे, इट इज टेलिंग यू कि रिट के अंदर आपने क्या क्या चीजें लिखनी है. इट इज ऑल्सो टेलिंग यू कि रिट किस तरीके से प्रिपेयर की जाएगी. वहां पे एक्चुअली तो नहीं लिखा होता, बट वंस यू स्टार्ट रीडिंग इट क्लोजली एंड पार्ट ऑफ द एक्सरसाइज दैट वी आर गोइंग टू डू टुडे एंड व्हाई आई वांट दिस टू बी इंटरएक्टिव इज कि आई वांट ऑल ऑफ यू टू अंडरस्टैंड ना सिर्फ 199 के लिए कि examines the law. The law is telling him certain things as well, okay, what he is supposed to write in his petition, what he has to plead in his petition. आपको कहीं लिखा हुआ नहीं मिलता कि भाई ये चीजें लिखनी है, मगर उसके elements क्या हैं and which you have to go ahead and plead. So, turn towards Article 199 shortly. That is what how I would want to take you. It will take some time. But that is how I think we need to focus upon, because judgments or is tarike ke about the niceties and the technicalities ke upar maine already beshumar lectures kiye hain, YouTube par bhi available hain aur aapke sath main slide pe bhi share kar lunga. I would much rather teach you how to go ahead and examine Article 199 and basically develop the ability to usi tarike ko ya usi method ko istemal karke aur provisions ko istemal karke aap apna अपनी ड्राफ्टिंग प्लेंट में कैसे रहेंगे, मुख्तलिफ पोटेशंस कैसे बनाएंगे. सो क्विकली जैसे स्लाइड पे लिखा हुआ, इट्स एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का मतलब यानी इट्स नॉट एन ऑर्डिनरी रेमेडी एज एन इट्स नॉट ऑर्डिनरली कंडीशंस के अंदर जैसे सिविल कोर्ट के अंदर होता है अवेलेबल टू यू. इट हैज इट्स ओन कंडीशंस और एक कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है. इट इज ऑन अ हायर प्लेन देन ऑल अदर रेमेडीज. सिविल कोर्ट ने एक ऑर्डर कर दिया, ऊपर हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर कर दिया, जस्ट बाय द फैक्ट कि हाई कोर्ट का बीच में ऑर्डर है या हाई कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशनल ज्यूरिसडिक्शन के अंदर अगर बीच में कोई आपके पास ऑर्डर मौजूद है, it is going to be more binding and more it would override anything. Well, ye bhi ek thoda sa main controversial beech mein baat kar raha hu, there are certain exceptions to this as well, but the source of this power is comes out of the constitution, kisi ordinary law se nahi hai. Isiliye kaha jata hai ki it can possibly not be taken away as well emergencies mein aur mukhtalif cheezon wagaira ke andar. Khair ab yahan pe jaise for example 93 PLD 93 law 595 or 1974 supreme court 151 ki citation beech mein slide pe likhi hui hai, it's an ultimate remedy and cannot be taken away because the source of its power is from the constitution, not like a statute ke usko koi banda beech mein limit kar sake ya restrict kar sake. However, let's now, अच्छा रिट्स के बारे में अगर आपने कॉलेज के अंदर अगर आपने पढ़ा होगा तो आई एम श्योर यू गाइस कम अक्रॉस एक्चुअली वर्ड सर्चर और मैंडमस प्रोहिबिशन डिक्लेरेशन हेबियस कॉर्पस को वारंट. छह नौयत की बेसिकली रिट्स होती हैं यहाँ पे बीच में. रिट्स तो और भी नौयत की होती हैं दुनिया के अंदर, मगर प्रिंसिपली ये रिकग्नाइज की जाती हैं और बड़े मुश्किल एक्चुअली ड्रॉने से इनके अल्फाज इस्तेमाल किए हुए. सर्चरोरा मैंडमस प्रोहिबिशन ये सारे के सारे. कोई दोस्त मुझे बता सकता है सर्चरोरा क्या होता है? यहाँ पे कोई बैठा हुआ? हेलो. Yes, I would just like the students to know that you can use the chat feature and you can raise your hand if you want to answer the question put by our guest today. Okay.
Can someone tell me what search Aurora is? Mandama says, bro, again, mein se koi mujhe bata dijiye Hibiscus wagera kya hota. She Hasif, I'm just going to Hiba, I'll just unmute you. Yes. Sir, court जो है ये एक writ होती है जो legal action required किया जाता है person के खिलाफ सर जिसमें सर एक warrant issue किया जाता है और सर इसको अपना उस warrant के साथ सर आप अपना exercise भी कर सकते हैं against जो है government exercise क्या मतलब समझ नहीं आया यार बीच में और एक person के खिलाफ नहीं person के probably हक में होता है किसी बंदे को पकड़ के अगर illegally अगर उठाकर किसी को कहीं बंद किया हुआ है illegal custody में रखा हुआ है तो habeas corpus का actually मतलब ही basically होता produce the body produce the person court उस बंदे को किसी अगर official body या किसी के साथ किसी के कब्जे के अंदर है तो वहाँ पे बीच में order करती है कि मेरे सामने इसको produce करें and वो बंदा बीच में I mean that also gives you a sense of how powerful this remedy is कि किसी को जबरदस्ती घर से उठा के ले गए पुलिस वाले And look at the amount of power that you have. आप habeas की petition सुबह करेंगे, court आपकी मदद के अंदर order अगर कोई करता है, तो उस बंदे को आप produce कर सकते हैं, जहाँ पे इतना powerful policeman बीच में उठा के किसी को उठा के ले गया है, वो भी court के ताबे है. You have activated that और उसकी family को अब इस तरीके से बीच में assist कर रहे होते हैं. Now we'll be coming to all of this very shortly. I'm sure आप सारों ने बीच में पढ़ा भी होगा ये exactly क्या है. But what I need to point out to you is कि इनका मतलब क्या है वगैरह वो आपकी academic किताबों की हद तक है because जहाँ पे practice की बात आती है वहाँ पे searcher हो रहा है mandamus prohibition declaration इस्तेमाल तो होती है मगर इसका अल्फाज या ये अल्फाज कभी इस्तेमाल नहीं हुए बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ही ये अल्फाज कहीं इस्तेमाल नहीं हुए नाउ वी विल क्विकली एक्चुअली टर्न टुवर्ड्स आर्टिकल पुराने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी मुख्तलिफ प्रोविजंस मौजूद थी आर्टिकल इनके इक्विवेलेंट आपकी असिस्टेंस के लिए किया लेट्स जस्ट नाउ क्विकली कम टू आर्टिकल 199 जिसके अंदर बेसिकली हम कहते हैं कि जी ये रिट की प्रोविजन है लेकिन आप वॉर से बीच में ये अगर इसको आप बीच में देखेंगे तो इसके अंदर रेट का लफ्ज कहीं नहीं इस्तेमाल किया गया इसमें सर्च हो रहा है प्रोहिबिशन मैंडमस का के अल्फाज कहीं नहीं इस्तेमाल किया गया दैट इज एन एकेडमिक एक्चुअली लेबल दैट इज गिवन टू द वेरियस डिफरेंट पोर्शंस ऑफ दिस हाउएवर आर्टिकल 199 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट टॉक इन दीज टर्म्स एट ऑल For example, ma'am, when I draft my petitions, my father is also 50 साल की उनकी practice हो गई. मैं अपने writ petition में ऊपर writ petition under article 199 लिख के जब भी लेके जाता हूँ तो वो writ का लफ्ज काट देते हैं. वो कहते हैं petition under 199 ये writ क्या चीज़ है? Because that's how a particular lawyer basically acts. और ये आपको important चीज़ आपको एक जो गुर basically आज बीच में समझाने की and what I'd like to actually teach all of you gentlemen, ladies is कि the words as they're used in law and in the constitution have special meaning and when you're drafting you should always use the words which are provided there in the statute or in the provision of law. Never actually come up with your own words and expect them to have the same effect. That's something I've learned from my father and from all other seniors as well. Ke agar aapne draft karni hai ek writ, the way you're supposed to draft it, you need to be clear in your head what exactly subsection of the law you're preparing the writ under. And use the language words. For example, अगर आप बीच में ये लिखते हैं कि जी the petitioner is an affected person, और it is affected by X, Y, Z. No, अगर आप बीच में constitution के अंदर पढ़ें, वहाँ पे affected की जगह aggrieved person का word use हुआ हुआ, या aggrieved party का आगे word use हुआ हुआ. Aggrieved has a specific meaning as used in the constitution. So the first lesson you should take. Today is always use the language of the statute or in this particular case use the language of the provision of the constitution and usko istemal karke aap aage beech mein agar drafting wagera karenge aur leke aap beech mein isme aage chalenge so I guess most of you basically already have a sense ki constitution ke andar article 199 ke andar मुख्तलिफ पावर्स दी गई हैं कोर्ट को कि कोर्ट क्या क्या चीज़ें कर सकता है क्या और किन चीज़ों से लोगों को रोक सकता है और किन चीज़ों के लिए कंपेल कर सकता है और अगर कोई गवर्नमेंटल लॉ किसी ऑफिशियल ने कोई ऑलरेडी बीच में चीज़ कर ली हुई है उसको रद्द भी कर सकता है या उसको बीच में करेक्ट भी कर सकता है आई एम सॉरी शेख सिंह जस्ट आई एम डूइंग अ लेक्चर
जिस लेक्चर कर रहा हूँ सर. ओके नाउ लेट्स क्विकली टर्न टुवर्ड्स आर्टिकल 199 एंड टेक अ लुक एट इट. एंड और इसको पढ़ने का आई मीन बुक्स अपॉन बुक्स हैव बीन रिटन ऑन रिट रेमेडीज एंड आर्टिकल 199. वो सारी की सारी तो हम बीच में बात नहीं कर सकेंगे, बट अभी हम ये डेवलप करने की कोशिश करेंगे हाउ टू गो अहेड एंड रीड द स्टैट्यूट. सो लेट्स टेक अ लुक एट ये. अगर आपके सामने स्लाइड है, आप में से अगर किसी के पास ये स्लाइड नहीं है तो आर्टिकल 199 प्लीज खोल लीजिए, बिकॉज वी विल बी लुकिंग एट इट वेरी वेरी क्लोजली एंड गोइंग थ्रू इट स्लोली एंड स्लोली स्लोली आहिस्ता आहिस्ता. एंड दिस इज गोइंग टू बी टेलिंग यू के वॉट आर द वेरियस फैक्टर्स एंड वॉट आर द वेरियस एलिमेंट्स विच यू आर सपोज टू लुक एट इसके अंदर when drafting ya iski limitations wagara writ ki kya hain. Is everyone able to actually read this article 199 jo likha hua samne slide padhi ja rahi hai? Yes sir. Okay, good. Okay, so article 199 jurisdiction of the high court, isse aapko kya pata chalta hai sabse pehle ki ye writ ki jurisdiction high court ke paas maujood hai, civil court ke paas nahi hai, district court ke paas nahi hai, right? So this is the first thing that you understand by reading this. Pehla part, article 199.1 ka aap padhenge, subject to the constitution. So can someone tell me what subject to the constitution would mean? Okay, subject to the constitution basically means that it does not override, it is not separate from other provisions of law, rather it is at a lower level than other provisions of the law. If for example there are provisions which limit the exercise of a high court or of the constitutional jurisdiction, for example article 212 administrative tribunals ki baat karte, service ke mamle service tribunal ke paas jaate hain, to writs wahan pe nahi issue ho sakengi. एक तो आगे अभी बीच में अल्टरनेट रेमेडी का भी बीच में पढ़ेंगे, बट इफ देयर इज एनी अदर प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन व्हिच लिमिट्स द एक्चुअली पावर ऑफ द रिट पिटीशन ऑफ अ हाई कोर्ट टू इश्यू अ रिट पिटीशन, ये उसके ताबे होगा. इट आल्सो प्लीज नोट, यहाँ पे ये नहीं लिखा सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ, सब्जेक्ट टू लॉ नहीं लिखा हुआ, यानी इट इज ऑन अ हायर प्लेन फ्रॉम द लॉ, बट कॉन्स्टिट्यूशन के अदर प्रोविजंस के ताबे होगा. सो बाय स्टैट्यूट इट कैन नॉट बी टेकन अवे. It's questionable whether through a constitutional amendment the writ power can be taken away or under the constitution. Chand kadgane wagaira iske upar beech mein writ ki power ke upar lag sakti hain ki nahi, ye ek disputed question hai, because martial law wagaira ke cases ke andar yahan pe beech mein mamla chalta raha. But let's come back to the provision again. Subject to the constitution pehle pad liya. A high court, so as I pointed out, it's a power that is available to the high court. And a high court, एक high court का लिखा हुआ है, a particular high court. The question यहाँ पे आएगा, पाकिस्तान के अंदर एक high court नहीं है, multiple provinces के बीच में high courts यहाँ पे बीच में मौजूद हैं, उन सारों को ये बीच में available है. कोई अगर federal government कोई चीज करती है, illegal चीज करती है, या कोई जो पूरे के तमाम provinces के अंदर अगर हो रही है, तो तमाम high courts भी कर सकते हैं, judgments and variants भी कई दफा आती हैं. So और वो कौन सा करेगा वो बीच में आप आगे जाके देखेंगे, उसकी टेरिटोरियल किसके पास क्या पावर है और कौन बीच में एक्सरसाइज कर सकता है. बट इसको पढ़ने से ये पता चलता है कि तमाम हाई कोर्ट्स, अ हाई कोर्ट का मतलब है एनी ऑफ द हाई कोर्ट्स कैन गो एज लॉन्ग एज बाकी कंडीशंस ये सेटिस्फाई करे वो बीच में मे. दूसरी चीज ये देख लीजिए, यहाँ पे लव्स मे का यूज हुआ है, मे लव्स शैल नहीं इस्तेमाल हुआ, यानी दिस ऑटोमेटिकली टेल्स यू that this is a discretionary remedy. This is not a remedy which is available to as of right. Court aapka right beech mein agar banta bhi ho to court can, aap aage jaake beech mein dekhenge aur bhi principles wagera court ne develop kiye, court can still turn around and say, no, you're a person with unclean hands, you've tried to mislead the court xyz cheez, agar tumhara banta bhi tha, aapne falan cheez mere se chupayi hai, we are not going to help you. You might still go ahead and say ki, well mera right banta hai beech mein wagara, but if you come to court with unclean hands and do not do full disclosure ya hide things from the court, aapka banta hua case bhi beech mein kai dafa isi ground ke upar kharij kar diya jata hai.
सो इम्पॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है कि इट्स अ डिस्क्रेशनरी रेमेडी, और डिस्क्रेशनरी रेमेडी के साथ आगे ये लिखा हुआ है, इफ इट इज सैटिस्फाइड दैट नो अदर एडिक्वेट रेमेडी इज प्रोवाइडेड बाय लॉ. व्हाट इसका क्या बीच में मतलब है? वन ऑफ द कंडीशंस यहाँ पे बीच में आपको ये बीच में... जी सर, आप does anyone have a question? इसका मतलब एडिक्वेट रेमेडी के बारे में आप पूछ रहे हैं ना, तो इसका नहीं, नहीं, मतलब है कि आप, मैं बात कर रहा हूँ यार, रेटोरिकल क्वेश्चन कर रहा था. आज अगर स्पेसिफिकली करना होगा तो बोलते हुए चुप हो जाऊंगा मैं बीच में, आप सारों से पूछूंगा, आपका इंतजार करूंगा यार. इसका मतलब ये है कि कोर्ट वहां पर बीच में ये मुख्तलिफ चीजें वगैरह कर सकता है. इफ इट इज सैटिस्फाइड दैट नो अदर एडिक्वेट रेमेडी, यानी कि कोई और बीच में नेचर की रेमेडी अवेलेबल नहीं है. कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास नीचे एक अपील का राइट था, और एक गवर्नमेंट बॉडी का आप फैसला चैलेंज करें, डायरेक्ट आप उसको हाईकोर्ट में आके बीच में चैलेंज कर लेते हैं, जबकि अपील का राइट आपके पास ऑलरेडी नीचे उसके हायर फोरम के पास या चीफ मिनिस्टर के पास फॉर एग्जाम्पल रिव्यू का अगर फॉर एग्जाम्पल राइट मौजूद था, तो आप उसको आप डायरेक्टली हाई कोर्ट नहीं आ सकते, बिकॉज द कोर्ट नीड्स टू बी सैटिस्फाइड. कोर्ट्स नॉर्मली इन रिट ज्यूरिसडिक्शन बेसिकली रिक्वायर यू टू गो थ्रू द एंटायर प्रोसेस व्हिच इज प्रोवाइडेड बाय लॉ, और वहां से जब आप वो सारे के सारे एग्जॉस्ट करके आते हैं तो फिर कोर्ट इंटरफेयर करती है. बट इन सम सर्टेन सर्कमस्टांसेस जहां पे अपील की रेमेडी अवेलेबल हो या कोई और हो, या अगर फॉर एग्जाम्पल ऑर्डर विदाउट ज्यूरिसडिक्शन है, फॉर एग्जाम्पल जिस बंदे ने ऑर्डर ओरिजिनली किया है वो ऑर्डर कर ही नहीं सकता, उसकी ऑर्डर करने की पावर किसी और के पास बीच में मौजूद है, तो वहां पे कोर्ट्स बीच में फिर भी इंटरफेयर कर देते हैं ये कह के कि जी अपील की जरूरत ही नहीं अगर ओरिजिनल ऑर्डर विदाउट ज्यूरिसडिक्शन था. सो वट यू हैव टू बेसिकली सैटिस्फाई, और इम्पॉर्टेंट चीज यहाँ से आपको दो तीन चीजें इमीडिएटली अभी तक जो हमने चीजें पढ़ी हैं उनसे क्या बीच में पता चला है कि आपकी जो पटिशन होगी उसके अंदर आपने लिखना भी क्या है. फॉर एग्जाम्पल आपने हेडिंग में लिखना इन द लाहौर हाई कोर्ट लाहौर, या जो जिस जिस प्रोविंस में भी हो रहे हैं, बिकॉज ये रेमेडी हाई कोर्ट में होती है, तो आपको ये स्टैट्यूट ये बता रहा है. सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन आपने जमा करवाने से पहले ये भी देखना है कि यार ये कहीं सर्विस का मैटर तो नहीं है, या इसके अंदर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बार तो नहीं मौजूद आर्टिकल 212, या फॉर एग्जाम्पल इलेक्शन ट्रिब्यूनल के मामला या इस नौत के, वहां पे तो नहीं आपने जाना. फिर आपने क्या बीच में देखना है, और एक इंपॉर्टेंट पैराग्राफ आपने यहाँ पे बीच में लिखना है. हर रिट पिटीशन में लिखा जाता है, आप अपने फैक्ट्स वगैरह सारे प्लीट करने के बाद, दैट देयर इज नो अदर एडिक्वेट एफिकेशियस रेमेडी अवेलेबल टू द पिटीशनर, हेंस वी आर फाइलिंग दिस पिटीशन. दैट यू एक्चुअली हैव टू प्लीट दीज थिंग्स, और ये जो एलिमेंट्स आपके सामने आ रहे हैं आपको कहना पड़ेगा कि जी कोई एडिक्वेट, और कोर्ट्स ने अपनी जजमेंट के अंदर एडिक्वेट के साथ एक लफ्ज एफिकेशियस भी कर दिया कि एडिक्वेट रेमेडी तो हो सकती है, लेकिन अगर 6-10 साल लग जाएंगे वो रेमेडी हासिल करने में, उतनी देर में वो बंदा भी बीच में मर जाएगा, या जिस चीज के बारे में बीच में बात हो रही हो वैसे ही एक्सपायर हो जाएगी. तो वहां पे एफिकेशियस का लफ्ज भी बीच में एक तरीके से कोर्ट ने अपनी जजमेंट्स में इंट्रोड्यूस किया है कि इमीडिएट होनी चाहिए, जो रिलीफ आपको मिलनी चाहिए फौरन आपको ताके बीच में मिल जाए, और आपकी बीच में रादर देन 5 या 10 साल बीच में इसमें हो, दैट इज व्हाट पीपल ट्राई टू कम टू कोर्ट एज वेल. और कई जजमेंट्स ऐसी भी मौजूद हैं जहाँ पे एफिकेशियस का वर्ड तो नहीं हुआ, लेकिन वहां पे ये कहा कि ये रेमेडी अवेलेबल तो है लेकिन इनएडिक्वेट है, बिकॉज इसमें बेशुमार टाइम बीच में लग जाता है, तो एडिक्वेसी पे भी आ जाता है. एफिकेशियस का वर्ड अगर आप ना भी इस्तेमाल करें, यू कैन स्टिल से दैट देयर इज नो अदर एडिक्वेट रेमेडी अवेलेबल. यहाँ पे अब आगे चलते हैं बीच में, यहाँ तक तो दोस्तों को समझ आ रही है, होप आई एम नॉट गोइंग टू स्लो फॉर यू. यू नीड टू एक्चुअली अंडरस्टैंड एंड लुक एट दिस वेरी वेरी क्लोजली, बिकॉज most of your entire career at the high court is just going to be based on 60% of it is based on this particular article, so we need to go slow and try to understand it closely. आगे चलते हैं जी बीच में, और देख लेते हैं यहाँ पे. अभी तो ये लिख दिया कि जी ये subject to the constitution high court में करने के लिए, आप ये करेंगे कैसे? क्या वो हाई कोर्ट खुद कोई बीच में रेमेडी ये कर सकता है, रिटेन इश्यू कर सकता है? सो मोटो नहीं, बिकॉज आप आगे जाके जहाँ पे पढ़ेंगे वहां पे लिखा हुआ ऑन एन एप्लीकेशन ऑफ एन अग्रीव्ड पार्टी मेक एन ऑर्डर. आगे तमाम आप बीच में सेक्शंस पढ़ेंगे, 184(3) के अंदर सुओ मोटो पावर बीच में कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सुप्रीम कोर्ट को बीच में दी गई है पब्लिक इम्पोर्टेंस के मामले पे. मगर यहाँ पर अगर आप बीच में देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ ऑन एन एप्लीकेशन ऑफ एन अग्रीव्ड पार्टी, विदाउट एन एप्लीकेशन
by anyone, someone, and the party needs to be aggrieved as well. He cannot be someone who's not affected by the proceeding order that he is going ahead and challenging. So yahan pe public interest litigation ka to wo bhi thoda bahut aage beech mein baat hogi, magar aapko isko kehte hain locus standi show karna padta hai ya aapko koi basis show karni padti hai ki how you are being affected by this. So you under to ye cheez bhi yahan pe ek aur naya element aapke samne beech mein aaya ki aggrieved party aapko hona chahiye. So this is also now telling you ki when you're drafting your petition, one of the earliest things you're going to write down is that the petitioner is, aap apna to batayenge, petitioner ka to batayenge, but you will have to tell or plead ki why that person is aggrieved by the order that you are challenging. If you do not plead that, the court will turn around and dismiss your petition saying ki ji locus standi nahi banta. So important cheez ye hai ki courts are going to help you with petitions ke andar. अगर आप करें और आप घर बैठे हुए कोर्ट नहीं आपको बीच में मदद करने लगा, यू विल हैव टू ब्रिंग एन एप्लीकेशन. नाउ हियर इज वन नुक्ता दैट आई विल कन्फेस, आई डोंट नो द आंसर टू, मे बी शायद आपको बीच में पता हो या कोई और बता सके. मैंने काफी बड़े बड़े दोस्तों से भी बीच में चेक किया है और पूछा है. कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर तो ये लिखा हुआ है ऑन एन एप्लीकेशन ऑफ एन अग्रीड पार्टी, मगर हर जगह पे जहाँ पे हम लिखते हैं वहां पे हम पिटीशन, रिट पिटीशन, पिटीशन, पिटीशन बीच में लिखते रहते हैं. I understand ये पुराने जमाने के अंदर petitions वगैरह हुआ करती थी और वहां से बीच में, मगर यहाँ पे एक ऐसी जगह है कि जहाँ पर बीच में अगर if you ask me, I think हम constitution के मुताबिक बीच में नहीं लिख रहे. अब writ petition है, हम petition लिख के बीच में जमा करवा देते जबकि लफ्ज इस्तेमाल हुआ हुआ constitution के अंदर application. अगर आप आर्टिकल 199 एप्लीकेशन लिख के देंगे तो वो आपके वापस कर देंगे ऑफिस वाले, ये कह के जी ये रेड पिटीशन होती है, डब्ल्यूपी नंबर इसके ऊपर लगता है, तो आप इस तरीके से ये सीपी नंबर सिंध के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन नंबर लगता है. हर जगह पे इसको पिटीशन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ हुआ, जबकि यहाँ पे लफ्ज इस्तेमाल किया गया है एप्लीकेशन का. और अगर आप लफ्ज एप्लीकेशन अपनी रेड पिटीशन में इस्तेमाल करें तो शायद वो आप पर बीच में दे लुक एट यू ऑड. So if anyone, आपको अगर आप डिग्री के दौरान अगर ये बता दिया गया है सवाल का अगर जवाब किसी को पता हो तो मेरे से जरूर शेयर कीजिएगा. I understand, but High Court के वहाँ पे petition का format वगैरह उन्होंने दिया हुआ है rules and orders के अंदर, but that does not override the wording of the constitution, right? Constitution में लफ्ज इस्तेमाल किया गया है application. और हाई कोर्ट रूल एंड ऑर्डर के अंदर उसका बीच में हाँ दिया गया है, उसका फॉर्मेट वगैरह भी बीच में प्रोवाइड किया गया और आगे आप बीच में स्लाइड्स में देखेंगे वो भी मैंने बीच में शेयर किया हुआ है. बट वंस अगेन एज आई एम पॉइंटिंग आउट, दिस इज अ स्ट्रेंज सॉर्ट ऑफ अ थिंग दैट लगता है हमें फॉर हिस्टोरिकल रीजंस हमने बीच में पहले पिटीशंस हुआ करती थी, तो 73 की कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अभी भी हम पिटीशन ही बीच में लिखते हैं. तो ठीक है, आपको आई होप आई एम नॉट गोइंग टू स्लो, बट आहिस्ता आहिस्ता आई थिंक वी विल. जी मैडम, I guess that for example if it's written in the constitution that it's an application, so an application if considered in the literal sense, like if we considered with the dictionary legal meaning, it's a formal request that's sent, and then the high court further gives a specific law or the specific rule which states that you're going to give a writ petition under it. No, all I'm pointing out is that the word that which is used in the constitution is application and not a petition. The petition petition ke andar kaha bhi ja sakta tha ki petition yahan pe, right, on the petition of an aggrieved person may make an order. You cannot add things to the words of the constitution and you cannot replace them. That's a fundamental principle because this is a provision of our constitution ke upar bhi, I mean even the high court you can go ahead and argue is a creation of the constitution. They are bound by whatever is written in the constitution as well. They're not above the constitution or language. But I mean, once again, this is a debate. One can basically look at. I understand वहाँ पे rules and orders के अंदर high court के लिखा हुआ है. But let's come towards the. Isn't application a very generic term which is written in the constitution? It's a generic term encompassing more than one things, and then a petition is a more specific term which is mentioned in the high court rules. What I'm pointing out is ki the high court ke andar constitution ke andar jo alfaz istemal kiye gaye hain, they are of more important than the words which are used in any rules of order, high court rules and order. Mana ke high court ke banaye hue rules and they are very important and they have to be given respect.
और उसके मुताबिक चलना चाहिए, बट दिस इज समथिंग अदर। चीफ जस्टिस पाकिस्तान में आप में से ही अगर हाई कोर्ट का अगर कोई चीफ जस्टिस बना तो ये चीज तब्दील करवाइएगा प्लीज, लेट्स होप वन ऑफ दीस डेज। बट कमिंग बैक टू द बॉडी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, अब देखिए इसके अंदर मुख्तलिफ बीच में एलिमेंट्स हैं। लिखा हुआ क्या करेगा कोर्ट, डायरेक्टिंग, एंड इट्स अ लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड बट लेट्स टेक अ लुक एट इट क्वाइट क्लोजली। और उसके बाद डायरेक्टिंग अ पर्सन परफॉर्मिंग विद इन द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट functions in connection with the affairs of the federation, a province or a local authority to refrain from doing anything he is not permitted to do by law to do or to do anything he is required by law to do. Kafi zyada isme elements hai, but can someone tell me from wo jo 6 humne beech mein mushkil se titles beech mein writs kiye the, which remedy unme se ye kaun si beech mein remedy aati hai? Ye A1 agar aap beech mein constitution ka padhein, direct a person performing functions to refrain from doing anything or to do anything he is required by law to do, wo kya cheez hogi beech mein, what writs are these? Prohibition, writ of prohibition, but refrain ka wala prohibition ho gaya, or in fact this is two writs, do writ hain beech mein isme aata, and second one is आपके लिए मैंडेटरी है कि आपने कोई चीज करनी है। व्हाट यू विल नोटिस इज यहाँ पे ना प्रोहिबिशन का वर्ड यूज हुआ है, ना यहाँ पे मैंडमस का वर्ड यूज हुआ है। सो व्हाट नॉर्मली अ लॉट ऑफ पीपल गो अहेड एंड व्हाइल दे आर ड्राफ्टिंग अ प्रेयर फॉर द रिट पिटीशन, दे से कि जी मैंडमस इशू कर दें, ये कर दें, वो कर दें, but the real rule of thumb which you should go ahead and do undertake agar petition ke andar falan ek banda koi cheez kar raha hai to you should jo usko nahi karni chahiye then you should basically go ahead and say ki ji respondent number 1 may kindly be directed to refrain from doing xyz cheez, right? Ya phir may kindly be aap ye kahenge may kindly be directed to do ye falan cheez hai which is required by law to do। सो दो चीजें आपको यहाँ पे बीच में इसको पढ़ने से पता चल गया कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर वो अल्फाज तो इस्तेमाल नहीं हुए हुए मगर वो पावर्स दी गई हैं और आसान अल्फाज के अंदर और आसान जुबान के अंदर किए गए। इंग्लैंड में भी अगर आप देखें, आई बिलीव वुल्फ रिफॉर्म्स थी शायद जिसके बाद बीच में दे हैव गॉन अहेड एंड ये जो मुश्किल अल्फाज जो इस्तेमाल हुआ करते थे उसको सिंप्लीफाई किया। तो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में भी कुछ इसी तरीके से बीच में मौजूद है। बट व्हाट आर यू गोइंग टू, कोर्ट क्या करेगी, डायरेक्ट करेगी, राइट? सो दीज आर द वर्ड्स यू आर सपोज्ड टू यूज इन योर प्रेयर एंड योर ड्राफ्टिंग एज वेल। किसको? अ पर्सन, कोई भी बंदा हो सकता है, किसी बंदे को भी बीच में कर सकते हैं कि नहीं। यहाँ पे लिखा हुआ परफॉर्मिंग विद इन द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट functions in connection with the affairs of the federation, a province, or a local authority. Yani, let's stop here. Who can, क्या हबीब बैंक लिमिटेड पाकिस्तान को बीच में के खिलाफ रिट हो सकती है? कोई दोस्त मुझे बता सकता? लम्स के खिलाफ हो सकती है कि नहीं रिट? काफी मशहूर बेसिकली केस है। एचएन कॉलेज के अगेंस्ट हो सकती है? कोई दोस्त बता सकता? नो सर। एचएन कॉलेज के अगेंस्ट नहीं हो सकती आपके ख्याल में? नो सर, क्योंकि सर रेट तो सर सिर्फ आपके ऑफिशियल इदारे के या ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव के खिलाफ ही सर काउंट की जाती है, जो एक आम तौर पे समझा जाता है। नहीं, आम तौर पे नहीं, बीच में यार इसके ऊपर लॉ काफी बीच में ज्यादा बीच में डेवलप हुआ है। Or one of the leading authorities is a case I recently did before the Supreme Court as well. It's a very, very leading case. आप मुझे ये बताइए, for example, Pakistan Olympics Association के against हो सकती है रिट आपके ख्याल में? It's a body which is a private body, मगर वो पाकिस्तान को represent करती है internationally Olympics के लिए, आपकी team वगैरह बना के भेजती है। कोई दोस्त तुक्का लगा के देख ले वगैरह, नो रॉन्ग आंसर है।
सर एज रिटन के अफेयर्स जो है वो फेडरेशन के साथ मिल रहे हैं, तो अगर तो कोई ऑफिशियल बॉडी गवर्नमेंट की तरफ से वहां पे हेड कर रही है, कोई पोस्ट उसकी हेड कर रही है, तो फिर हो सकती है उसके नेम पे। नहीं प्राइवेट बॉडी है, नहीं यार बीच में इसके अंदर ये केस मैंने बीच में सुप्रीम कोर्ट के सामने आर्ग्यू किया था और सुप्रीम कोर्ट डिड नॉट एक्चुअली एग्री विद मी, बहुत लीडिंग केस है, बट आर्टिकल 199 का एक्चुअली स्कोप थोड़ा सा अभी जब हम इसका सब सेक्शन सी जब बीच में पढ़ेंगे वहाँ उसकी उसके बारे में थोड़ी बहुत फिर बीच में बात की जाएगी, लेकिन कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि एक प्राइवेट बॉडी है इसके खिलाफ हाई कोर्ट में रिट नहीं हो सकती, बावजूद इसके के वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कोर्ट ने यहाँ कहा एक बेशुमार केस लॉ मौजूद है लम्स के अगेंस्ट, लम्स क्योंकि गवर्नमेंट से पैसे नहीं लेता, लम्स के अगेंस्ट या उनके बोर्ड के ऊपर कोई गवर्नमेंट का बंदा नहीं बीच में बैठा होता, तो वहां पर जाके उन्होंने कोर्ट ने होल्ड किया हुआ लम्स के अगेंस्ट रिट नहीं हो सकती, जबकि एडसन कॉलेज जो कि गवर्नर बीच में उनका बोर्ड अपॉइंट करता है और पैसे वगैरह भी बीच में फैसिलिटीज वगैरह भी बीच में मिलती हैं गवर्नमेंट से, वहां पे उन्होंने कोर्ट ने होल्ड किया हुआ है कि उस कोर्ट के एडसन कॉलेज के खिलाफ रिट हो सकती है। दिस इज व्हाट आगे जाके मैंने अथॉरिटीज भी बीच में साथ लिखी है, दिस इज व्हाट इज नोन एज फंक्शंस टेस्ट, बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है परफॉर्मिंग फंक्शंस इन कनेक्शन विद द अफेयर्स ऑफ द फेडरेशन अ प्रोविंस और लोकल बॉडी, यानी कि what you will have to say, you will have to basically take a look at कि ये जो बंदा है, ये जो person है, is that person performing any functions government से ताल्लुक रखने वाले कि नहीं, federation से ताल्लुक आपने अपने argument में करना है, province से या local body से, ये यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ कि is a government body, यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ है कि इज अ प्रोविंशियल बॉडी या लोकल अथॉरिटी, उनके अगेंस्ट तो हो ही होता ही है क्योंकि वो फंक्शंस कर रहे होते हैं, मगर अगर डेलीगेट भी फंक्शंस किए हों या अगर अगर किसी और बंदे को टेक ऑन वगैरह किया हो जो कि इस नौयत के फंक्शंस वगैरह कर रहे हैं और उसमें गवर्नमेंट का अमल दखल है, तो वहां पे बीच में फंक्शंस टेस्ट के तहत कोर्ट्स ने रिट्स को बीच में मेंटेनेबल रखा है, तो इट इज एन एक्सटेंट, एक थ्रेशोल्ड होता है इसमें जिसमें ये डिटरमिन किया जाता है रिट में क्या बीच में आपने करना है। पहले तो हमने ये बीच में बात की, ऊपर जब बीच में बात की कि जी एक पटिशनर होता है, एक रिस्पोंडेंट होता है, कोई कोर्ट के पास जा रहा होता है, आपने पहले पैराग्राफ में अपने ये लिखेंगे कि मैं अग्रीव्ड हूँ, अगर आप अग्रीव्ड हैं तो आपके पास रिट का राइट है, और दूसरी चीज आपने ये कंसिडर करनी होगी कि इसके खिलाफ रिट हो भी सकती है कि नहीं, is this something which can be actually go ahead जिसके खिलाफ बीच में ये आप बीच में रिट दाखिल कर सकते हैं या कोर्ट उनको ऑर्डर कर भी सकता है कि नहीं, फॉर एग्जाम्पल हबीब बैंक के एक खिलाफ नहीं कर सकता, इट इज अ हबीब बैंक आई बिलीव इज अ प्राइवेट बैंक एंड देयरफॉर यू कैन नॉट उनके अगेंस्ट रिट्स नहीं होंगी, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जरिए हो सके अगेंस्ट हो सकती है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने हबीब बैंक के हाथ बीच में बांधने हैं तो मैं एक तरीके से इनडायरेक्ट तरीके से कर सकता हूँ, हबीब बैंक को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान रेगुलेट करता है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को मैं कह सकता हूँ कि जी आपने एक्स वाई जेड चीजें इनसे इनसे बीच में करवानी थी, समटाइम्स एक्चुअली आप इनडायरेक्टली बीच में रिट्स बनाने की कोशिश करते हैं। बट कमिंग बैक टू ज्यादा ही मैं बीच में थोड़ा सा टेक्निकल हो गया, इंपॉर्टेंट चीज आपको पॉइंट आउट करने की बीच में इसमें यह है कि दिस इज ऑल्सो टेलिंग यू कि आपने अपना पहले पैराग्राफ में अपने पटिशनर के ग्रीव होने का आपने बीच में बताना है आप क्यों है उसकी डिटेल्स प्लीट करनी है, दूसरे में आपने ये लिखना है कि respondent number one is performing functions in relation to the phase of the federation as it is actually taking is promoting education and has members of such and such on it of the government appointed by the governor on its board of directors Edson College ke against aap beech mein kar rahe hain agar, aur is tarike se you will have to plead these things aur ye elements maujood honge to writ ho sakegi, agar nahi hogi aur another important thing aur ye jo aapke liye bahut acha important principle hai कि अगर अब आप डिफेंड अगर आप डिफेंडेंट या रिस्पोंडेंट की तरफ से पेश हो रहे हैं, रिस्पोंडेंट ज्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड है, तो दिस इज ऑल्सो टेलिंग यू व्हाट आर द ऑब्जेक्शंस यू आर सपोज्ड टू रेज, यानी कि अगर मैं रिस्पोंडेंट की तरफ से रिपोर्ट पैरावाइज कमेंट्स जमा करवा रहा हूँ, जो मर्जी बीच में से सामने से उसने काम मैं शुरू करूंगा, सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ इसको जी इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल बार है, फर्स्ट प्रिलिमिनरी ऑब्जेक्शन a high court may sir ye this is not a case in which you should exercise your discretion may if it satisfied no other adequate remedy isme to adequate remedy hai xyz beech mein available or provided by law isko udhar jana chahiye tha ritni beech mein banti
on the application on a, of an aggrieved party, sir, ye aggrieved hi nahi hai, in pe to koi iska asar hi nahi direct wagera hota bol. Aur dusra yahan pe word use hua party, person ka nahi, person ka aap aage jaake dekhenge ki they were never a party to these proceedings. Make an order directing a person ke ji, aur respondent aage se kahega ji main to functions in relation agar keh sakta hai ki I'm not performing any function, I'm a private body, mere against writ nahi ho sakti. So all of this is aap is also telling you that writ ke kya elements honge jab aap beech mein draft kar rahe honge. Practically it's all about practical law mere se jo hum discuss kar rahe hain, aur it's also telling you that written statement ke samne se bhi sorry report para wise comments ya jo respondent ki taraf se jo jawab aayega wo bhi aage se kya karenge any elements ke tehat. It's like basically like chess ke mukhtalif pieces hote hain, mukhtalif pieces mukhtalif direction mein chalte hain, and you're trying to beat the other person. उसके अगर आपके पास आपने पीसेज ही नहीं करेक्टली मूव किए, या आपने वो बोर्ड के ऊपर ही नहीं बीच में रखे, या आपने वो सारे के सारे यू विल नॉट बी एबल टू डिफेंड योर, यू विल नॉट बी एबल टू विन एट द एंड ऑफ द डे. दीस आर इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट यू नीड टू राइट डाउन इन योर पिटीशन, राइट. सो कमिंग बैक टू दिस, फर्स्ट के इम्पोर्टेंट चीज ये होगी, इससे ये पता चलता है फंक्शंस टेस्ट के you will see respondent function kya kar raha hai, aur agar wo function kar raha hai koi is naiyat ka jo related to the phase of the federation a province or koi dost mujhe bata sakta hai ki statute ke against writ ho sakti hai. सर अभी जैसे कि आपने बताया कि ये जो है ना ये कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे है, स्टैट्यूट के ये यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ भाई. नहीं, मैं कोई रेट कर सकता हूँ कि भाई फलां जो स्टैट्यूट उसने बनाया, पार्लियामेंट ने जो फलां स्टैट्यूट बनाया है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है. जी सर, जाहिर बात है बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि पार्लियामेंट भी एक गवर्नमेंट के पावर्स को एक्सरसाइज कर रही है, और अगर कोई वैसे कोई जज वगैरह नहीं भाई, प्रोविंशियल इंपॉर्टेंट वर्ड्स क्या है, मैंने फिर ये कहा कि गवर्नमेंट का वर्ड कहीं आपको नजर आ रहा है यहाँ पे इस्तेमाल हुआ हुआ? नहीं सर तो फिर गवर्नमेंट का वर्ड क्यों इस्तेमाल करें? यहाँ पे लफ्ज इस्तेमाल हुआ हुआ है फेडरेशन. कॉन्स्टिट्यूशन में फेडरेशन कौन फेडरेशन क्या है? फेडरेशन सर बता सकते, तीनों ऑर्गन आ जाते हैं भाई, लेजिस्लेचर as well as executive, as well as the courts. Magar courts ke against writ ho sakti hai aapke khayal mein? Ji sir, jo lower courts ke jo faislon ke khilaf jo high court mein jate hain. Theek hai, agar koi remedy available wagara na ho, but I'm saying high court ke against writ ho sakti hai. Agar beech mein federation ka hissa beech mein high court bhi hai, ya supreme court ke against writ ho sakti hai, lower high court ka कर सकता है. Why? Because they are performing functions in relation to the phase of the federation. Yes sir. Sorry? सर सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ तो नहीं हो सकती सर, लेकिन आप हाई कोर्ट के अगेंस्ट हो सकती है. चलें ठीक है यार, मुझे साथ वाला जज नहीं अच्छा लगता, मैं हाई कोर्ट का जज हूँ, या चीफ जस्टिस के अगेंस्ट मैं कर सकता हूँ रिट? सर आप, आई एम नॉट श्योर, बट एक्चुअली वी आर स्टूडेंट्स, सो इट्स स्टूडेंट्स का ही है ना यार भाई, आपने ही ज़हन इस्तेमाल करके आगे जाके बीच में हमारा चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनना है. सर द रेट ऑफ सर्चुराई इज अ रेट आइडिया, बेसिकली थिंक इट थ्रू. The higher court reviews the case by a lower court. So नहीं, सर्चुराई का वर्ड तो इस्तेमाल ही नहीं हुआ, तो उसकी तो बात ही ना कीजिए ना यहाँ पे. वो करें वगैरह, देखिए वो असल में ये है, अगर आप इफ यू लुक एट दिस क्लोजली, यस द कोर्ट्स आर एक्चुअली पार्ट ऑफ द फेडरेशन, यस द सुपीरियर कोर्ट्स आर पार्ट ऑफ द फेडरेशन, और अगर आप सिर्फ A1 पढ़ें तो उनके खिलाफ रिट हो सकती है. मगर अगर आप आगे जाके इसी को आप आगे जाके अगर आप बीच में पढ़ें, पर्सन की जो डेफिनेशन है वहां पे स्पेसिफिकली तीन के अंदर, तीन के तहत आर्मी का भी बीच में है. आई एम सॉरी, पर्सन की डेफिनेशन है अगले सफे पे. सॉरी, इफ यू गाइस टेक अ लुक एट, एक सेकंड, वेयर डिड इट गो,
अगर आप सब आर्टिकल 5 इसका पढ़ें तो वहां पे लिखा हुआ है इन दिस आर्टिकल अनलेस द कॉन्टेक्स्ट अदरवाइज रिक्वायर्स पर्सन इंक्लूड्स बॉडी पॉलिटिक बॉडी कॉर्पोरेट एरिया वगैरह और आगे लिख लिया हुआ है अंडर द कंट्रोल ऑफ फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल एंड एनी कोर्ट और ट्राइब्यूनल यानी कोर्ट्स और ट्राइब्यूनल सिविल कोर्ट वगैरह उनके अगेंस्ट हो सकता है ट्राइब्यूनल्स के अदर देन द सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट और अ कोर्ट और ट्राइब्यूनल एस्टैब्लिश्ड अंडर लॉ रिलेटिंग टू द आर्म फोर्सेस एंड प्रिस्क्राइब वगैरह वगैरह तो इसको पढ़ने से ये पता चलता है कि अगर अगर ये फॉर एग्जाम्पल 5 ना होता तो हाई कोर्ट्स के अगेंस्ट हो सकती थी उन्होंने स्पेसिफिकली निकाला है बीच में कॉन्स्टिट्यूशन या आर्टिकल खुद उसको एक्सक्लूड करता है क्योंकि फेडरेशन का तो कोर्ट्स हिस्सा है मगर द आर्टिकल सब आर्टिकल 5 के अंदर 199(5) स्पेसिफिकली सेज कि हाई कोर्ट के अगेंस्ट रिट नहीं हो सकती हाई कोर्ट के अगेंस्ट इसको कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के अगेंस्ट रिट नहीं हो सकती इसलिए आप रिट नहीं कर सकते अगर सब 5 ना होता तो यहाँ पे फिर आप फेडरेशन का हिस्सा होने की वजह से और परफॉर्मिंग फंक्शंस इन रिलेशन टू द अफेयर्स ऑफ द फेडरेशन के तहत आप बीच में कर सकते थे अगर वहाँ पे अगर सब सेक्शन 5 सब आर्टिकल 5 में बार ना होता सो डू यू गाइस गेट माय पॉइंट अच्छा दूसरी चीज इम्पोर्टेंट बीच में इसमें ये देख लीजिए कि यहाँ पर बीच में लिखा हुआ है ये भी आपने बीच में देखना है कि इसको कहते हैं कराची के अंदर बीच में कोई बंदा है कोई ऑफिसर कोई ऑर्डर्स पास कर रहा है तो मैं क्या उसके अंदर लाहौर के अंदर बैठ के उसके अगेंस्ट पास कर सकता हूँ रिट लाहौर हाईकोर्ट में रिट जमा करवा सकता हूँ नहीं सर क्योंकि मैं अग्रीव्ड पार्टी नहीं होगा इस वजह से मैं लाहौर हाई कोर्ट में नहीं रिट यार अग्रीव्ड तो तुम होगे तुम्हारा अगर वहां पे सिंध के अंदर कोई बीच में पड़ी हुई है जमीन है तो या तुम्हारे खुदा ना खास्ता तुम्हारे अगेंस्ट वारंट निकाल दिया उन्होंने वहां पे बीच में बैठे हुए तो मैं लाहौर हाई कोर्ट में उसको चैलेंज कर सकता हूं सर लाहौर हाई कोर्ट सर क्योंकि यहां पे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर वाज़ह तौर पे लिखा नहीं हुआ इस वजह से कर सकता हूं यार थोड़ा सा गौर से देखोगे तो वाजे हो जाएगा वाजे इस चीज पे भी डिपेंड करता है कि बंदा कितने गौर से बीच में पढ़ता है प्रोविजन जरा थोड़े से गौर से पढ़ लेते हैं A1 अगर गौर से पढ़ें डायरेक्टिंग अ पर्सन परफॉर्मिंग कॉमा अभी आगे क्या लिखा हुआ है विद इन द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट जो कोर्ट ये ऑर्डर कर रहा है वो फंक्शनिंग वगैरह जो उसकी परफॉर्म जो कर रहा हो वो बंदा यहाँ पे बीच में एस्केप की ज्यूरिसडिक्शन के अंदर परफॉर्म कर रहा हो टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन में अगर वो बंदा वो ऑफिसर सिंध का में है बीच में और ड्यूटीज भी अपनी सिंध के अंदर बीच में परफॉर्म कर रहा है तो उसके एक्ट को सिंध हाई कोर्ट के सामने चैलेंज किया जाएगा बिकॉज लाहौर हाई कोर्ट के पास ये पावर नहीं मौजूद राइट This is known as the territorial jurisdiction का बीच में सवाल के आप किस बंदे के खिलाफ कर सकते हैं जो बंदा आपकी बीच में jurisdiction से बाहर है उसके खिलाफ आप order नहीं कर सकते अब इसमें एक दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं कई बॉडीज ऐसी होती हैं जो कि पूरे पाकिस्तान में हर जगह के ऊपर बीच में परफॉर्म कर रही होती हैं So, वहां पे क्या jurisdiction वहां पे थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है मामला बिकॉज यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ कि aggrieved act इस province के अंदर हुआ हो directing the यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ कि direct यहाँ पे लिखा हुआ है कि वो person इस territorial jurisdiction में भी काम करता हो province के अंदर भी बीच में काम करता हो तो आप उसको अगर आपकी jurisdiction में है तो आप उसको order कर सकते हैं या अगर तो कॉन्स्टिट्यूशन का बीच में ये मकसद होता ना कि जी आपके पाकिस्तान पंजाब के अंदर ही जो एक्ट्स हो रहे हैं सिर्फ वही बीच में यहाँ पे चैलेंज हो सकते हैं तो यहाँ पे कोर्ट उन्होंने लिखा होता कि अगर अग्रीव्ड पार्टी का तो लिख दिया कि इफ द अग्रीव्ड या एक्शन कंप्लेंट ऑफ टुक प्लेस इनसाइड द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट नो Constitution has ये सारी की सारी चीजें ना you have to what the purpose of our discussion and going अब ना अब तकरीबन घंटे के अंदर हमने सिर्फ यही सारे का सारा यहाँ पे इतना पढ़ा the idea is कि you're supposed to look at it what it says and what it does not say look at it very very closely because you can write books on the on one sentence out of article 199 or this is saying that that person needs to be performing within the territorial jurisdiction of the court functions in relation to the affairs of the federation
तो अगर कोई वो फेडरल बॉडी बीच में मौजूद है या कोई यहाँ पे बीच में कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल एक केस मैंने किया, अनदर वन दैट आई डिड एंड काफी बीच में लीडिंग जजमेंट है जिसको किया जाता है, एलपीजी एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान का. एलपीजी एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान और वेरियस एलपीजी पीपल ऑल ओवर पाकिस्तान, उनको कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मोनोपोली की बेसिस के ऊपर बैठ के इस्लामाबाद में बैठ के उन्होंने बीच में नोटिस सारों को यहाँ पे बीच में भेज दिए. अब सवाल ये आया कि मैं कंपटीशन कमीशन की तरफ से पेश हो रहा था ना, आई आर्ग्यूड के जनाब जाएं इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर चैलेंज करें व्हाट, या रावलपिंडी बेंच के अंदर बीच में, लाहौर हाईकोर्ट के अगर वहां पे बीच में है वहां पे जाके करें. ये लाहौर में किस तरीके से बीच में कर सकते हैं, यहाँ पे क्या हाउ आर दे, इशू तो एक्चुअली लेटर वहां से हुआ है, रह कराची में रहे कईयों के बीच में थे, तो यहाँ पे लाहौर हाईकोर्ट के अंदर कहाँ पे जमा करवा रहे हैं. वहां पे कोर्ट ने जाके जैसे साकिब निसार साहब की बीच में जजमेंट है एज अ सिंगल जज उन्होंने बीच में किया था, डिसाइड किया था कि जी चूंकि कंपटीशन ऑफ कमीशन ऑफ पाकिस्तान इज परफॉर्मिंग फंक्शंस इन रिलेशन टू द फेज ऑफ द फेडरेशन हर जगह पे, पंजाब में भी हर प्रोविंस के अंदर, तो यहाँ पे कोई भी अगर पटिशनर यहाँ पे बीच में मौजूद है, माना के एक्शन जो अग्रीव्ड है या जिसके बारे में वो बीच में लिख रहे हैं वो तो इस्लामाबाद के अंदर उन्होंने नोटिस इशू किया हुआ है, फिर भी हम उसको यहाँ पे लाहौर के अंदर, लाहौर हाईकोर्ट के अंदर सुन सकते हैं. सो दैट इज वाई यू नीड टू बेसिकली टेक अ लुक एट दीज वर्ड्स वेरी वेरी क्लोजली एंड गेट इन टू द निटी ग्रिटी ऑफ इट. खासतौर पर जब आप प्रैक्टिस में आएंगे अभी तो आपने मजमून ही जनरली लिखना होगा, सर्च हो रहा है और ये वो और ये इसकी लिमिटेशन है, बट द क्लोजर यू लुक इन टू इट यू विल सी दैट देयर इज एन एंटायर वर्ल्ड ऑफ इंटरप्रिटेशन हर लफ्जों के अंदर यहाँ पे बीच में मौजूद है. और ये लिखा हुआ है इन कनेक्शन विद द अफेयर्स ऑफ द फेडरेशन, इट डजंट नेसेसरली हैव टू बी एक्चुअली द अफेयर्स ऑफ द फेडरेशन, उससे ताल्लुक रखते हुए भी अगर कोई बंदा बीच में चीजें वगैरह कर रहा है तो वहां पे भी जुडिशियल रिव्यू अमूमन आ जाता है. सो इस चीज के ऊपर अगर किसी दोस्त के कोई क्वेश्चंस वगैरह हैं तो बताएं बिफोर वी मूव ऑन टू नंबर टू. हेलो, यस, आई डोंट बिलीव देयर एनी क्वेश्चंस इन ईदर इन द चैट. ओके, इधर सारों के सर के ऊपर से गुजर रहा है या आई एम टीचिंग सो वेल कि एवरीवन इज अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग. आई थिंक आई एम श्योर इट्स द लैटर. चल आई अज्यूम दैट. लेट्स कम टू टू जो है ए का टू हिस्सा. Declaring that the any act done or proceeding taken within the territorial jurisdiction of the court by a person performing function in connection with the affairs of the federation wagara has been done or taken without lawful authority and is of no legal effect. So ye kya hai ji beech mein, ye what remedy are we talking about here? Writs jo 6 humne gini thi unme se ye do kaun si writs banti hain? Sir, I believe the chat perhaps is not available to you, or you may not be able to see it, but some of those answer, some of the questions you're addressing are being answered by students in the chat. Okay. And the student Aisha Kayum has said co-warranto, just for your knowledge. Co-warranto to dur dur se bhi nahi banti Aisha Kayum. Aur Kayumo ka aapne basically meri hum naam hai lekin galat jawab diya. Too bad. But listen, this is basically what is known as certiorari and also declaration. Because declaring ka lafz yahan pe istemal kiya gaya hai, co-warranto bhi abhi aage aayegi. Declaring that any act done or proceeding taken within the territorial jurisdiction of the court, ab yahan pe beech mein dekh lijiye. पहले ये बीच में था कोई चीजें करने का, वो बंदा अगर बीच में काम कर रहा हो यहाँ पे क्या है, जैसे लिखा हुआ है एक्ट डन और प्रोसीडिंग टेकन विद इन द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट दैट थिंग नीड्स, अगर आप डिक्लेरेशन बना रहे हैं तो दैट रेमेडी नीड्स टू बी विद दैट ऑफेंस या दैट थिंग नीड्स टू हैव बीन डन विद इन द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट. पहले तो ये लिखा हुआ था वो बंदा काम करता हो इस कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन में.
अब अगर आप डेक्लरेशन के बीच में रेमेडी बना रहे हैं या सर्चुरी के बीच में बना रहे हैं तो यू वन ऑफ द रिक्वायरमेंट्स इज दैट नीड पर्सन नीड्स टू बी दैट डिसीजन और प्रोसीडिंग नीड्स टू हैव बीन अंडरटेकन विद इन द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ दिस कोर्ट. यानी पता ये चला कि अगर आप फॉर एग्जाम्पल डेक्लरेशन नहीं बना सकते या सर्चुरी नहीं बना सकते तो इन सर्टन केसेस यू माइट वॉन्ट टू वर्क A1 बनाने की कोशिश करें कि जी वो पार्टी यहाँ पे कर रही है एंड दे वर सपोज्ड टू डू दिस नॉट सेंड नोटिसेस टू पीपल हु आर विद इन द ज्यूरिसडिक्शन रादर देन चैलेंजिंग द ज्यूरिसडिक्शन. इस तरीके से यू कैन जस्ट गो एंड चैलेंज अ नोटिस बाय सेइंग कि दे कांट सेंड नोटिसेस टू पीपल A1 के तहत आप ग्लव्स वगैरह इस्तेमाल के करके करेंगे. सो ये हैं बेसिकली चार ज्यूरिसडिक्शन चार रिट्स जो कि हमने पहले बीच में जिसके बारे में बात की है. आई वोंट स्पेंड टू मच टाइम ऑन A2 बिकॉज दीज आर क्वाइट सिमिलर बट इम्पॉर्टेंट चीज इसमें नोट करने वाली ये है कि वंस अगेन यू नीड टू बी क्लियर इन योर माइंड वॉट एग्जैक्टली यू आर आस्किंग फॉर. और जब आप ड्राफ्टिंग करेंगे और प्रेयर मांगेंगे तो आप उसमें स्पेसिफिकली आप लिखेंगे और यूज द वर्ड्स आउट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन नॉट योर ओन वर्ड्स. कई दोस्त होते हैं कि मे काइंडली बी फलान डिसीजन मे काइंडली बी डिक्लेयर्ड एज इलीगल. If you show up with before my father, he'll actually cut it down and say ke dobara draft karke lao. Yeah, is void. Nahi. Yahan pe kya likha hua? He says always use the why don't you use the word which I use in the taken without lawful authority and is of no legal effect. So this is exactly what you're supposed to basically go ahead and write and what you're going to ask of court. Because the more sophisticated you are at your drafting, the you'll see you will always follow the words of the statute, not try to come up with your own words. Because main doston ko beech mein kahani wagaira sunata hu. You guys must have actually heard Ali Baba ki beech mein 40 choron ki actually jo kahani hai beech mein story. And the moral of the story, one of the morals of the story is ki wo, he shows up before the jo ghar hota hai. And he says, open sesame, and the ghar khul jata. Agar had he shown up before the ghar and basically said, please open up, open okay, or something along those lines, khul ja samsam, ya khul ja ghar, to nahi khulta. So that is exactly because ek tarike se constitution ke aur law ke jo alfaz wagaira maujood hain, they have magical powers in the sense ke they can go ahead and do and achieve things for you. If you don't use those words and try to come up with some words of your own, your language of your own, it might work, it might not work, but in all likelihood it will not work. So is tarike se kijiye. Ab aage b ki taraf agar aa jaye, on the application of any person make an order. A में तो ये लिखा हुआ था जी बीच में कि on the application of an aggrieved party make an order. B में लिखा हुआ है on the application of any person make an order. कोई मुझे फर्क बता सकता है A और B में क्या फर्क है? Well, since your chart is actually off, take a moment and take a look at it closely, and you will notice कि A के अंदर लिखा हुआ है any aggrieved party, और यानी पार्टी भी होना चाहिए प्रोसीडिंग्स के अंदर और aggrieved भी affected होना चाहिए. B में ये लिखा हुआ है on the application of any person. तो मतलब यानी aggrieved हो सकता है भी हो सकता है. Sorry? Public interest के अंदर तो आप बीच में ऊपर वाली remedies के अंदर भी आप बीच में कर सकते हैं. इसके अंदर ये है कि कोई भी बंदा you don't need to be aggrieved by it. Public interest के अंदर भी है, जब आप public interest litigation करने आते हैं ना तो कहते हैं कि you need to be somewhat, चलो दूर दूर से ही, लेकिन you need to be somewhat affected by it. तो आप aggrieved party आपको वो claim कर लेते हैं. यहाँ पे aggrieved अपने आप को शो करने की जरूरत ही नहीं है बिकॉज ये दो एक लिहाज से रेमेडीज इस नौयत के विच रिलेट टू वेरी वेरी इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ आवर लाइव्स एज सिटीजंस. पहली क्या है, एनी पर्सन मेक एन ऑर्डर डायरेक्टिंग अ पर्सन इन कस्टडी विद इन द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट बी ब्रॉट बिफोर इट सो दैट द कोर्ट मे सैटिस्फाई इटसेल्फ दैट ही इज नॉट बीइंग हेल्ड इन कस्टडी विदाउट लॉफुल अथॉरिटी और इन एन अनलॉफुल मैनर. इस रिट को क्या कहते हैं, कोई दोस्त बता सकते? इसको जैसे कि शुरू में हमने बीच में बात की, दिस रिट इज नोन एज हेबियस कॉर्पस. और हेबियस कॉर्पस के अंदर अग्रीव पार्टी का नोशन इसलिए नहीं बीच में उन्होंने डाला हुआ, यू वांट एनीवन टू बी, उस बंदे को तो पकड़ के अंदर बंद कर दिया, उसकी फैमिली को अंडर आप बीच में प्रेशर ले आए,
तो अगर अग्रीव्ड वाली बीच में बात आपने बीच में रख दी तो वो इट्स नॉट गोइंग टू बी इजी. हु इज गोइंग टू गो मोहल्ले के ऐसे चौके अगेंस्ट ये करने के लिए कौन जाने लगा. तो समटाइम्स इट्स इम्पॉर्टेंट कि आप अलाउ करें कि जी कोर्ट में उसको प्रोड्यूस करवाने के लिए. अमूमन तो वैसे फैमिली कर लेती है बीच में, खासतौर पर एबीएस वगैरह के अंदर, बट यू विल ट्राई टू से कि एनी पर्सन जी फलां को उठा के अंदर बीच में रख दिया गया, प्लीज कम एंड एक्चुअली हैव हिम प्रोड्यूस बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉ. और यहाँ पे बीच में देखा जाए कि उसको हब से भेजा में रखा गया है कि नहीं, हब से भेजा गया विदाउट लॉफुल अथॉरिटी. अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि अगर मैंने रिट के अंदर कोर्ट ने क्या बीच में अपने आप को सेटिस्फाई करना, अगर मैंने माले का ऐसा जो उठा के बीच में पुलिस वाला ले गया और टॉर्चर कर रहा है उस बंदे को, पर्चा भी उसने बीच में कानूनन सारा किया हुआ और उसको पीट रहा है और ये उल्टा लटकाया हुआ है वगैरह, वहां पे रिट हो सकेगी? यस सर. तो उसमें बता सकता है क्यों उसको लॉफुल कानून के मुताबिक ही उसको पकड़ के रखा हुआ, उसके साथ करें जो मर्जी करें. सर जो मर्जी करने का कहीं पे भी नहीं कहा हुआ, यानी कि कोई सजा कोर्ट की तरफ से ना? बात नहीं कर रहा, दिस इज टॉकिंग अबाउट टू सेपरेट थिंग्स. इज हेल्ड इन कस्टडी विदाउट लॉफुल अथॉरिटी, कानून ने नहीं अलाउ किया हुआ. आपने बीच में हारी होते हैं क्या होते हैं बीच में, आपने आप बीच में बहुत जगीरदार है, आपने बंद करके अंदर रखा हुआ है लोगों को अपने पास, या आपके बीच में ब्रिक किल्न वर्कर्स हैं ये वगैरह जो भट्टों के ऊपर जो बच्चे वगैरह होते हैं, तो उनको पकड़ के रखा हुआ है कि इन्होंने हमारे से मुआयदा किया हुआ और ये किया हुआ वो किया हुआ. बात यह है कि अगर आपके पास लॉफुल अथॉरिटी नहीं है तो आप किसी को अपने कस्टडी में नहीं रख सकते. कोर्ट चेक करेगी कि भाई किस कानून के तहत किस तरीके से आपने बीच में उसको पकड़ के रखा हुआ है. और साथ ही लिखा हुआ है इन एन अनलॉफुल मैनर, कॉन्स्टिट्यूशन के कोई लफ्ज रिडंडेंट नहीं है. अगर वहां पे उसने कहा इन एन अनलॉफुल मैनर, सो इट डजंट मीन कि विदाउट लॉफुल अथॉरिटी और, दोनों चीजें होनी चाहिए. दोनों में से अगर एक चीज भी है, आप अपनी प्लीडिंग के अंदर स्पेसिफिकली लिखेंगे कि इसको फलां को विदाउट लॉफुल अथॉरिटी होल्ड किया हुआ है, कोई पर्चा नहीं हुआ इस पे, और अगर रखा भी हुआ तो इन एन अनलॉफुल मैनर रखा हुआ, वैसे भी टॉर्चर कर रहे हैं ये वो, और कोर्ट उनको बुला के चेक करेगी और वो रेगुलरली बीच में आप चेक करवाएंगे कि जी इसके साथ ज्यादती वगैरह तो नहीं हो रही. फॉर एग्जाम्पल दादी उठा के ले गई है बच्चे को बाप की कस्टडी में से, या कि कस्टडी वाले मैटर्स के अंदर भी ये जरूरी नहीं है, कस्टडी के मैटर्स के अंदर भी बीच में हेबियस के बीच में पिटिशन फैमिली मैटर डिस्प्यूट्स के अंदर भी होती रहती है कि जी बच्चे की कस्टडी बाप छीन के चला गया, माँ बीच में एक हेबियस की पिटिशन जमा करवा रही है कि जी हाई कोर्ट के अंदर, नीचे अगर वो फैमिली कोर्ट में गए तो वो पता नहीं कब बीच में बारी है उसके ऑर्डर को माना भी जाए कि ना, तो वहां पे भी कोर्ट्स इंटरफेयर करते हैं. और अगर इलीगली बीच में मास को डिप्राइव किया गया तो वहां पे भी कस्टडी दिलवा दी जाती. तो ये भी अपने जेन में कर लीजिए, यहाँ पे कस्टडी का किसी नौयत की भी बीच में कस्टडी हो सकती है और ये पर्सन के बीच में अगेंस्ट है, किसी जीते जाते प्रॉपर्टी के अगेंस्ट हो सकता है ये आपके ख्याल में, अगर इलीगली आपकी कोई गाड़ी उठा के ले जाए. यू थिंक रिट कैन बी फाइल? नो सर. पुलिस वाले अगर ले गए हेबियस कॉर्पस की पिटीशन हो सकती है कि नहीं ऊपर? व्हाई कांट यू हेबियस कॉर्पस सर? क्योंकि यहां अ पर्सन का जिक्र किया, अ पर्सन कस्टडी. सॉरी सर, क्योंकि यहां अ पर्सन, यहां हाँ यहाँ पे पर्सन की कस्टडी का है. आपकी गाड़ी आप जितनी मर्जी उसे मोहब्बत करते हो लेकिन वो यू एक और बात भी बेशक करते हो लेकिन इट्स नॉट अ ह्यूमन बीइंग और इट्स नॉट अ पर्सन. कंपनी के रिक्वायरिंग कंपनी को वैसे नहीं बीच में कब्जे के अंदर लेके बीच में कर सकते, कस्टडी के अंदर बीच में लेके किया तो हेबियस कॉर्पस ह्यूमन बीइंग्स के अगेंस्ट ही होगा. जानवरों के अगेंस्ट होगा कि नहीं? वैसे जानवरों के अगेंस्ट शायद हो सके, अगर आपकी मर्ज कोई उठा के पुलिस वाला एक एसएचओ अगर ले जाए तो. आई मीन ये बातें करने का बेसिकली मेरा मकसद ये नहीं है कि जी मैं ठीक है थोड़ा बहुत एंटरटेन भी करना और हंसना भी है, बट दीज आर क्वेश्चंस इफ यू आर अ गुड स्टूडेंट यू हैव टू आस्क योरसेल्फ, इफ यू आर गोइंग टू बी अ गुड लॉयर यू हैव टू आस्क योरसेल्फ एंड यू हैव टू लुक इनटू दिस. दिस इज एन एक्सरसाइज जो आपको अच्छा वकील
I'm not talking about यहाँ पे अच्छा student वगैरह, because अभी इसके लिए तो आपको शायद इतनी ज़्यादा ज़रूरत ना हो इस तरह के questions वगैरह ना हो. But if you ask yourself these questions, you'll try to come up with your answer with answers for this, and this will develop your ability to read closely and to utilize it, and it will develop your you will be able to come up with answers yourself. And this is exactly how closely a lawyer looks. And this is what is expected of you. Part of the reason of our discussion today is to take you guys through and to give you an example. Or the reason I'm going through this so painstakingly and so slowly is that this one it is very important. Or dusra aapne ye dekhna hai ki is level ke upar standard pe aapne sochna hai. Aur vakalat mein jab aana hai aapko karna hi padega agar aapne vakalat ki taraf aana hai. प्रैक्टिकल वकालत की तरफ चलें. ये तो हो गया. यहाँ पे दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट बीच में आगे रेमेडी आ जाती है, एप्लीकेशन ऑफ एनी पर्सन. बी पढ़ लें, बी के साथ टू पढ़ लेते हैं. ऑन द एप्लीकेशन ऑफ एनी पर्सन मेक एन ऑर्डर रिक्वायरिंग अ पर्सन विद इन द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट होल्डिंग और परपोर्टिंग टू होल्ड अ पब्लिक ऑफिस टू शो अंडर व्हाट अथॉरिटी ऑफ लॉ ही क्लेम्स टू होल्ड दैट ऑफिस. इसका मतलब ये कौन सी रेट बनती है, कोई दोस्त बता सकता है? एक दोस्त ने गलत वैसे मैडम कयूम ने गलत वैसे इसका जवाब दिया था. वो ये वाली वो रेट पिटिशन है, कोई बता सकता है कौन सी रेट पिटिशन है? नहीं वो पहले हो गई भी मैडम प्लीज. वो उसके बारे में हमने बात की थी. वो था A2 के अंदर जो था. अब हम B2 की बीच में बात करें. दिस इज को वारंटो. को वारंटो का मतलब होता है कि किस वारंट के तहत आप फलां की कुर्सी के ऊपर बीच में बैठे हुए हैं. Please show under what warrant you have taken over a particular post. Yeah, you are purporting to hold ki ji main ye falan post pe baitha hu. Ye kya cheez hai ji, kya matlab iska? Koi dost bata sakta? सर कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर अगर किसी ऑफिस में बैठा होगा या कोई भी ऑर्डर कर रहा है अपनी मर्जी से, कोई भी ऑर्डर कर रहा है अपनी पावर से बढ़ के कोई भी ऑर्डर कर रहा है, तो हम उसके खिलाफ ये को वारंटो वाली पिटीशन दायर कर सकते हैं कि नहीं भाई? को वारंटो की आपकी पिटीशन वो फौरन बीच में खारिज हो जाएगी, क्योंकि वो बैठा हुआ है और जो ऑर्डर कर रहा है वो ये उसकी कुर्सी के बारे में है. अगर वो बंदा उसकी पावर के बारे में है, अगर वो विदाउट ज्यूरिसडिक्शन कोई ऑर्डर कर रहा है, तो उसको इलीगल आप ए वाले जो पहले वाले बीच में रिटे हैं उनमें करवाएंगे. ये होता है कि भाई तुम्हारे पास क्या अथॉरिटी है कि तुम यहाँ पे तुम एमएनए हो, तुम तो डिस्क्वालिफाइड हो, तुम्हारी डिग्री जाली है. को वारंटो के अंदर बेशुमार लोगों को फारिग करवाया गया अग्रीव पार्टी ने, और वहां पे कोई बंदा भी बीच में पिटिशन जाके कि जी फलां बंदे ने क्रिमिनल ऑफेंस किया हुआ, इसका इलेक्शन बीच में गलत है, या फलां बंदा बीच में फलां ऑफिसर बीच में फलां कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ है, ही इज बार्ड बाय सच एंड लॉ, वो तो नाब का बीच में कॉन्विक्ट है, वो उसके अंदर नहीं बैठ सकता. को वारंटो की पिटिशन होगी और आप उसको कह सकते हैं कि दिखाएं आप किस ये करके. अच्छा मुझे ये कोई दोस्त बता सकता है कि एमएनए का इलेक्शन हुआ और इलेक्शन का रिजल्ट आ गया कि जी फलां बंदा बीच में जीत गया, उसके खिलाफ मैं इलेक्शन का रिजल्ट आ गया तो मैं फलां बंदे के खिलाफ रिट कर सकता हूं? अगर तो वो पोस्ट पे आ गया है तब कर सकते हैं, अगर वो पोस्ट पे नहीं आया तब तक नहीं कर सकते, यानी कि चेयर पे आ गया. बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिकॉज एक इम्पॉर्टेंट चीज ये है, अगर उसकी नोटिफिकेशन हो गई है, वो एमएनए का उसने ओथ ले लिया है, तो तब आप उसके अगेंस्ट को वारंट जमा करवा सकते हैं. पहले अगर आप करेंगे तो इट वुड बी प्री मच्योर. So important चीज इसके अंदर ये भी बीच में पढ़ने की है, is holding or purport, कहाँ गया एक सेकंड, सॉरी ये लिखा हुआ है holding or purporting to hold a public office. तो important चीज ये होती है कि उसने hold कर रहा हो, वो वहाँ पे बीच में मौजूद हो, तो under what authority he claims to hold that office, इसके अंदर फारिग करवाया जाता है. अब अगला वाला जो बीच में सबसे इसका सब आर्टिकल सी है, इट्स प्रॉबली वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वंस, बट इनको इस्तेमाल नहीं करते. यू विल सी के आपने जो छह बीच में रिट्स जिनके बारे में बात की गई है
उसके अंदर वो अगर आप बीच में प्रैक्टिकली उन छह के बारे में ही आपको रिट्स में पढ़ाया गया, ये सी वाली क्या रिट है ये जरा इसको थोड़ा सा और से बीच में देख लेते हैं. इसमें लिखा गया ऑन द एप्लीकेशन ऑफ एनी अग्रीव्ड पर्सन मेक एन ऑर्डर गिविंग सच डायरेक्शंस टू एनी पर्सन और अथॉरिटी इंक्लूडिंग एनी गवर्नमेंट एक्सरसाइजिंग एनी. यहाँ पे पहली दफा गवर्नमेंट का वो वर्ड इस्तेमाल हुआ जो दोस्त पहले बीच में जिक्र. गवर्नमेंट एक्सरसाइजिंग एनी पावर और परफॉर्मिंग एनी फंक्शन और इन रिलेशन टू एनी रिलेशन टू एनी टेरिटरी विद इन द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट एज मे बी अप्रोप्रिएट फॉर एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स कन्फर्ड बाय आर्टिकल कन्फर्ड बाय चैप्टर 1 ऑफ पार्ट 2. इसका क्या मतलब है? थोड़ा सा और से बीच में इसको पढ़ के देखे. एंड हाउ इज दिस वेरी वेरी फंडामेंटली डिफरेंट फ्रॉम द अदर वंस. ये है जी बेसिकली हाई कोर्ट को ये भी कह दिया गया है एक तरीके से सुपीरियर कोर्ट्स को और खासतौर पर हाई कोर्ट को प्रोटेक्टर ऑफ द ह्यूमन राइट्स ऑफ द सिटीजंस बीच में बना दिया गया है कि दे हैव द पावर इसके तहत सी के तहत अगर आप करें कोई अग्रीव पार्टी किसी के फंडामेंटल राइट्स अगर वायलेट हो रहे हैं तो उस पर भी आपको बीच में आप एक रिट कर सकते हैं. किसी कानून के जरिए अगर आपको डिसएनफ्रेंचाइज किया जा रहा है या आपके राइट्स को वायलेट किया जा रहा है उसको भी आप इसके तहत बीच में जाके चैलेंज कर सकते हैं एज मे बी अप्रोप्रिएट फॉर एनफोर्समेंट ऑफ एनी फंडामेंटल राइट. अगर आपका कोई फंडामेंटल राइट जो कॉन्स्टिट्यूशनल लेवल के ऊपर है, स्टैट्यूट जो आता है वो एक नीचे लेवल के ऊपर, दैट सब कॉन्स्टिट्यूशनल लेजिस्लेशन वो एक लोअर लेवल की बीच में चीज होती है, अगर उसके तहत बीच में है तो कॉन्स्टिट्यूशनल जो रेमेडी होती है आपके अगर फंडामेंटल राइट को वायलेट नहीं किया जा सकता अनलेस द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ एक्चुअली गोज अहेड एंड permits कि जी reasonable कोई इसके ऊपर require limitation लगाई जा सकती है या कुछ इस तरीके से. तो ये C is actually for enforcement of fundamental rights. पहली वाली चीजें और ये आप statute के against भी कर सकते हैं अगर आपके fundamental rights किसी चीज से breach हो रहे हैं, आप उनको ultra vires the constitution declare करवाना चाह रहे हैं, तो you would go under article 199 1C, right? इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्चुअली बीच में रिसेंटली डेवलपमेंट हुई है और एक क्वेश्चन वगैरह ये आता है. शुरू में मैंने आपके तमाम दोस्तों से ये सवाल किया था कि प्राइवेट पार्टी के अगेंस्ट प्राइवेट पार्टीज के अगेंस्ट क्या आपके ख्याल में रिट हो सकती है? नो सर. ये 190 पढ़ने के बाद भी नहीं हो सकती? टेरिटरी It's for the enforcement of any fundamental rights conferred by Chapter 1 of Part 2 of the Constitution. So when you're guaranteeing a fundamental rights, to phir private person ke khilaf bhi ho sakti hai. Kyun ho sakti hai na? Kahan pe likha hua hai? Where? Yahan pe to beech mein unhone likha hua hai functions in or in relation to any territory within the jurisdiction of the court. यहाँ पे बीच में फिर से उन्होंने वो लिख दिया हुआ है कि functions related to the government होने चाहिए नहीं? जरा और से पढ़िए ना जी बीच में सारे के सारे all of you. Make an order give sorry. Sir, any person or authority का जिक्र है तो शायद इस वजह से. हाँ तो पहले भी और आगे ये भी आगे आगे ये भी लिख दिया ना any government exercising power or performing function. Include sir वो authority उन्होंने आगे बताया गया. तो अथॉरिटी का क्या वो बीच में वो पर्सन के अंदर तो अगर वैसे ना भी लिखा होता तो अथॉरिटी पहले भी बीच में थी, अथॉरिटी आ गई चलो ठीक है, नैब भी बीच में इसमें इंक्लूड हो गई, वो पर्सन में भी वैसे शायद पहले आती थी. बट यहाँ से क्या बीच में इंपॉर्टेंट वर्ड किया आप में से किसी एक दोस्त ने भी एक सेकेंड पहले उसका लफ्ज इस्तेमाल भी किया? Yeah, the most important word in this is the word including. Including. देखिए
उसने कहा है कि हर बंदे के खिलाफ हो सकती है, पहले लिखा हुआ था ऊपर अगर आप गौर से बीच में A1 पढ़ें तो वहां पे लिखा हुआ है अ पर्सन परफॉर्मिंग फंक्शंस, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे लिखा हुआ इंक्लूडिंग वो पर्सन जो के फंक्शंस कर रहे होंगे, एंड इट क्लियरली फॉलोज फ्रॉम दिस, यहाँ पे लिखा हुआ एनी पर्सन और अथॉरिटी के अगेंस्ट हो सकती है, जिन पर्सन के अंदर वो फंक्शन परफॉर्म करने वाले भी लोग इंक्लूडेड होंगे, उसमें ये नहीं लिखा हुआ ओनली पर्सन पर ये करके, जबकि ऊपर A1 में पढ़ने से ये लगता है कि वो है. एंड इवन अदरवाइज एज एक मैडम ने बीच में भी यहाँ पे अभी पहले बीच में बात की है, इट वुड बी क्वाइट सिली कि अगर कोर्ट्स जी जी गवर्नमेंट फंडामेंटल राइट्स अगर कोई वायलेट कर रहा है किसी के, तो वो कहे कि जी वो तुम अगर गवर्नमेंट वाले हो तो फिर ही मैं तुम्हारा हाथ रोकूंगी, अगर तुम आम बंदे हो तो जाओ तुम वायलेट करते रहो जितने फंडामेंटल राइट्स तुम कर रहे हो. आई मीन दिस इज द क्वेश्चन व्हिच केम अप बिफोर द सुप्रीम कोर्ट रिसेंटली, एंड I probably one of the best cases that I have argued, even though I ended up actually losing it. But insofar as ye wala jo nukta, I won it on this, and I expanded the scope of the Article 199(1)(c). Supreme Court of Pakistan mein Saqib Nisar sahab ke beech mein judgment hai, aur I think one other judgment. Judge sahab, unki ye hai beech mein, unhone ye hold kiya Pakistan Olympics Association ka jo example aapko main beech mein de raha tha. उन्होंने ये बीच में होल्ड किया कि यस वी एग्री विद कयूम साहब के यू कैन नॉट के फंडामेंटल राइट्स रिट्स कैन बी इश्यूड वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स के इसमें सी के अंदर अगेंस्ट प्राइवेट पर्सन एज वेल, मगर उन्होंने मेरा मुकदमा ये कह के बीच में ये लॉ डिक्लेयर कर दिया और अब स्कोप मेरे बहस करने की वजह से एक्सपैंड कर गया है कि कहां कहां बीच में रिट्स हो सकती हैं, मगर मेरा मुकदमा उन्होंने ये कह के खारिज कर दिया कि जी यस दैट इज राइट, बट ये इन दिस पर्टिकुलर केस इट इज नॉट अ बॉडी इन विच वी वांट टू गो अहेड, और यहां पे कोई वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स नहीं हो रहे. इलेक्शंस का बीच में डिस्प्यूट था और वहां पे बीच में वो मैं बीच में सुप्रीम कोर्ट के सामने लेके गया हुआ था और सुप्रीम कोर्ट डिक्लाइंड टू इंटरफेयर, तो मुकदमा हार के भी बीच में मुझे बेशुमार मुबारकबाद वगैरह मिली, बिकॉज ये काफी फंडामेंटली लॉ के अंदर 1973 से कॉन्स्टिट्यूशन चल रही है और ये आई बिलीव लार्जर बेंच था सुप्रीम कोर्ट का, उन्होंने यहाँ पे बीच में जाके अब ये एस्टैब्लिश कर दिया है और कम से कम ये हो गया है कि अब प्राइवेट लोगों के अगेंस्ट भी रिट्स हो सकती हैं. For example, it would be interesting actually now to basically try and argue and see ke agar koi fundamental rights educational institutions ke andar agar koi private educational institution agar koi violate kar raha hai. For example, rights ke andar aap ye beech mein dekhte hain jo feeson ka beech mein schools private schools ki feeson ka jo mukadme chal rahe hain high court mein 184(3) mein to chal hi rahe hain public importance pe, magar high court mein bhi beech mein chal rahe hain. वहाँ पे फंडामेंटल राइट्स की इन्फोर्समेंट का और राइट टू एजुकेशन की इन्फोर्समेंट का है, जबकि एंटिटीज वहाँ पे मौजूद हैं प्राइवेट नौयत की. सो दिस इज इम्पोर्टेंट, और देखिए इम्पोर्टेंट चीज क्या है, द रीजन आई एम डिस्कसिंग दिस विद यू इज कि देयर इज अ लॉट ऑफ डिफरेंस यू कैन मेक इफ यू अंडरस्टैंड दिस पावर, और ये जो आर्टिकल 199 है यू कैन डू अ लॉट ऑफ गुड. और इस लिहाज से फॉर एग्जाम्पल आपको मैं कह रहा हूँ कि मेरी लाइफ अचीवमेंट है कि जी मैंने इसका स्कोप बढ़ा दिया और सुप्रीम कोर्ट से मैंने ये बीच में कहला दिया कि प्राइवेट लोगों के अगेंस्ट भी बीच में हो सकती है पिटीशन. इस तरीके से पहले प्राइवेट बंदों को इनडायरेक्टली बीच में घसीटा जाता था, जैसे मैंने फॉर एग्जाम्पल पहले बताया वी बैंक को अगर करना है तो एक दूर से लिंक बनाना पड़ता था थ्रू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंटल बॉडी को बीच में लगा के इनको साधना थी करके किसी तरीके से कुछ ना कुछ करना पड़ता था. वो गोरा भी बहुत बीच में सोफिस्टिकेटेड है, उनके बारे में बाद में बात करेंगे. बट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर ये जो आई थिंक आई ट्राई टू रैप अप सून एज वेल थोड़ी देर के अंदर what you can do, or maine apne 20 saal ke career ke andar whatever I've really particularly enjoyed is ki you can make a lot of difference in a lot of people's lives. Recently maine beech mein mukhtalif government of Punjab aur mukhtalif governments ka ye tareeqa hua karte the ki mukhtalif logon ko jinko unhone pension wagaira nahi deni thi ya beech mein low level ke for example tube well operators mali shali government jo employ karti thi unko 89 days ke agreements ke upar beech mein karti thi
बैक टू बैक अग्रीमेंट्स, बिकॉज लॉ ये कहता था कि अगर आप लंबे टाइम पीरियड के लिए किसी को आपको बंदे को एम्प्लॉय करें तो वो बंदा आपका तो आपको उसको पेंशन वगैरह देनी पड़ेगी. तो व्हाट द गवर्नमेंट फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम वाज डूइंग वाज के जी 16-16 साल 18-18 साल मुकम्मल तौर पे खर्च हुए कसूर के. बेसिकली लोग ट्यूबवेल ऑपरेटर ये वो 85 एक और 15 एक तकरीबन 100 के करीब मेरे पास बीच में आए कि जी हम 16-16 सालों से काम कर रहे हैं और हमें ये बेदेखे इस तरह करके, और अब हमें गवर्नमेंट नहीं आई है तो उन्होंने हमें फारिग करा दिया. कोई प्रोटेक्शन नहीं, कोई नहीं, हमारे बीवी बच्चों का क्या हो. कोर्ट से कोर्ट के पास रिट के जरिए जाके आई मैनेज टू गेट दम ऑल रेगुलराइज्ड. फंडामेंटल राइट्स भी बीच में थे, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स भी इसके ऊपर आ गई हुई थी कि ये जाती है बीच में के साथ कि 16-16 साल आप उनसे करवाते रहें. ट्रिक ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड स्टैट्यूट भी है कि जी आप वैसे तो 16 साल काम करवाने के ऊपर आपको उनको पेंशन देनी पड़े, मगर उसको बाईपास आपने ऐसे किया. तो वी वेंट देयर एंड द थिंग आई एम ट्राइंग टू पॉइंट आउट एंड ट्राइंग टू गेट यू एक्साइटेड अबाउट द रिट्स खास तौर पर इसके ऊपर है. इनिशियली तो पहले 2 साल में आप शायद ना कर सके, बट समझने की इसमें ये है कि जो फंडामेंटल राइट्स और ह्यूमन राइट्स की जो आप बीच में बात वगैरह करते हैं, मैं वो एक मुकदमा मैं जीता हूँ तो 100 से ज्यादा खानदानों का बीच में फायदा हुआ है. वो 100 तो मेरे क्लाइंट्स थे, और भी बेशुमार एक्चुअली मेरे साथ जो और भी पिटिशनर्स थे वो भी साथ बीच में, और लोगों की पिटिशनें भी बीच में एक्सेप्ट हुई, और अब उनके बच्चों को बीच में उनको पेंशन मिलती है, हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं, सारी की सारी चीजें मिलती हैं. तो व्हाट यू गाइस कैन डू इज यू अगर ये शौक है ना कि पैसे बनाने के लिए, तो सारे के सारे बीच में कईयों को शौक होता है, लेकिन यू एज अ यंग, बट इफ यू वॉन्ट टू मेक अ डिफरेंस दिस इज वॉट यू मेक अ डिफरेंस थ्रू. मैडम आसमा हूँ अगर आपने बनना है, या एम डी ताहिर साहब बनना है, या ये, तो दिस इज वॉट यू नीड टू बी अवेयर ऑफ. फंडामेंटल राइट्स तो आपने जरूर पढ़े होंगे, मगर जब तक आपको एनफोर्समेंट मैकेनिज्म नहीं समझ आएगा एंड यू डोंट अंडरस्टैंड कि इसकी लिमिटेशंस कैसे हैं और उनको बाईपास कैसे करना है और अपना केस कैसे बनाना है, तो दिस इज द ओनली वे इन विच यू आर गोइंग टू मेक अ डिफरेंस. और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, और पहली इब्तदा में भी मैंने ये कहा था कि वकीलों के सर का ताज है, और एक्चुअली ये है वगैरह, बिकॉज दिस इज समथिंग दैट one should take a lot of pride in, because I mean vakilon ko waise to dost beshumar beech mein bolte rehte hain, I mean we do a lot of bad stuff as well, but we do a lot of good stuff, and this is the organ through which we act against the government and violation of fundamental rights ko jiske andar roka jata. So you need to be very clear about it. Now I'll quickly rush through the rest of the parts of the article 199 के अंदर ये लिखा हुआ है स्टेज वगैरह के बारे में. आई थिंक उसके बारे में एक अलग ही बीच में लेक्चर वगैरह होना चाहिए कितने देर के लिए चले. 2-3 चीजें आपको पॉइंट आउट करने की जरूरत है. आर्म्ड फोर्सेस के अगेंस्ट रिट्स नहीं बीच में, उनके ऑफिसर्स के अगेंस्ट रिट्स नहीं पास की जा सकती. बिकॉज वाई आर्मी को क्यों बीच में दिया गया, बेशुमार लोग बोलते भी हैं इसके ऊपर वगैरह, वाई बिकॉज द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ सेज के यू कांट. अगर आप बीच में इसके अंदर देख लीजिए और इम्पोर्टेंट चीज इससे पहले सॉरी चल पहले 3 पढ़ लेते हैं. एन ऑर्डर शैल नॉट बी मेड अंडर क्लॉज 1 हेबियस कॉर्पस का भी और किसी चीज का भी अंडर क्लॉज 1 ऑन एप्लीकेशन मेड बाय और इन रिलेशन टू अ पर्सन हु इज अ मेंबर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान or who is for the time being subject to the law relating to any forces of those forces in respect of his terms and conditions of service, in respect of any matter arising out of his service, or in respect of any action taken in relation to him as a member of member of armed forces or person subject to such law. सो इम्पॉर्टेंट चीज इसके अंदर आपको क्या बीच में पता चली और क्या आप देखने वाली है कि आर्म फोर्सेस के जो डिसिप्लिनरी मामलात वगैरह हैं, टर्म्स ऑफ सर्विस के जो मामला है, उनमें आप रिट्स नहीं कर सकते. कई दफा ऐसे होता वगैरह, एक मैंने बीच देखा इसके बारे में, उन्होंने पढ़ाई नहीं हुआ था, उन्होंने बीच में एक आर्मी ऑफिसर था उसको रिजाइन करने नहीं दिया जा रहा था, उसको कंटिन्यू सर्विस करवाया जा रहा था, इन्होंने जाके रिट कर दी और रिट मेंटेनेबल नहीं थी,
रिट नीचे से खारिज हो गई, और उसके बाद एक्चुअली चूंकि उन्होंने आर्मी के खिलाफ रिट की थी, उस एक्चुअली आर्मी कह रहा हूँ एयरफोर्स के अगेंस्ट उनके खिलाफ जो बीच में एक्शन वगैरह लिया गया उस बंदे के कुछ ज्यादा ही फिर उसके बाद सख्त हो गया था. तो वन नीड्स टू ऑल्सो अंडरस्टैंड द लिमिटेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर लॉ एज वेल. और अगर आप आगे जाके तीन के अंदर दो इम्पोर्टेंट ये पढ़ लें, सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन राइट टू मूव अ हाई कोर्ट फॉर एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स कन्फर्ड बाय चैप्टर वन और पार्ट टू शैल नॉट बी अब्रिज्ड. यानी किसी बंदे को सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन एमरजेंसी के केसेस वगैरह के अंदर थोड़ी बहुत लिमिटेशंस लगाती है, किसी बंदे का राइट हैबियस कॉर्पस का या कोई और तमाम ये जो रिट्स वगैरह का है वो अब्रेज का मतलब है लिमिट नहीं किया जाएगा किसी तरीके से भी. अगर ये लिख दिया जाएगा कि जी आप ये नहीं कर सकते, आप सवाल वगैरह नहीं कर सकते, अनलेस देयर इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, no, this right cannot be taken away from any person enforcement of fundamental rights. चाहे मार्शल लॉ हो, मिलिट्री गवर्नमेंट हो, एज लॉन्ग एज यू विल स्टिल गो टू द कोर्ट एंड से द कॉन्स्टिट्यूशन इज स्टिल इन वोग एंड यू जजेस आर लायबल टू इन्फोर्स दीज रेमेडीज, मेक देम अवेलेबल टू अस. अब आगे जो जल्दी से बीच में आके फोर के बारे में यू नीड टू लुक एट इट, बट इट्स टू डिटेल फॉर मी टू टच ऑन इट राइट नाउ. बट इम्पॉर्टेंट चीज ये है कि अगर आप फाइव देख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. In this article, unless the context otherwise requires, persons include any body politic or corporate. Yani agar government ne koi company banayi hui hai, uske khilaf bhi beech mein ek writ ho sakti hai. Body corporate ho, ya body politic ho, ya human being ho. Any authority or under control of federal government ke control mein jo ho. यानी फिर आप क्या पहले तो फंक्शंस टेस्ट था, मगर यहाँ पे लिखा हुआ है अगर गवर्नमेंट की शेयर होल्डिंग है वहां पे किसी कंपनी के अंदर तो वहां पे आप बीच में रेट कर सकेंगे. अगर उस स्टैट्यूट के तहत बीच में बने हुए वहां पे आप बीच में कर सकते हैं. और एंड एनी कोर्ट और एंड अगेंस्ट, और ना सिर्फ उन बॉडीज के अगेंस्ट बल्कि एनी कोर्ट और ट्राइब्यूनल के अगेंस्ट भी कर सकते हैं, अदर देन जैसे पहले हमने देखा था सुप्रीम कोर्ट, अ हाई कोर्ट और अ कोर्ट और ट्राइब्यूनल एस्टैब्लिश्ड अंडर द लॉ रिलेटिंग टू द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान. यानी कि अगर मिलिट्री ट्राइब्यूनल्स बने हैं उनके अगेंस्ट रिट नहीं हो सकेगी. और अगर बीच में इस तरीके से कोई एंटिटीज वगैरह हैं हाई कोर्ट. अब देखिए एक इट्स वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट, और अब यहाँ पे थोड़ी सी बात करनी चाहिए कि इसका थोड़ा बहुत अगर आप मेरे से बीच में पूछें, अगर आप हाई कोर्ट के एम्प्लॉई हैं और हाई कोर्ट आपको बीच में फारिग करा देती है तो देर एक उनका इंटरनल ट्राइब्यूनल बना हुआ, उसके पास आपके पास ये कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी अवेलेबल नहीं है. आप बीच में जाके मुकदमा अगर आप रिट करें हाई कोर्ट में ऑन द जुडिशियल साइड कि जी हाई कोर्ट के जज साहबान ने एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी में आपके एम्प्लॉयमेंट के बारे में जो डिसीजन लिए वो दुरुस्त नहीं है, तो आपके पास रिट की बीच में रेमेडी अवेलेबल नहीं है. और ये हाई कोर्ट, और इसके ऊपर थोड़ी बहुत डिफरिंग व्यूज वगैरह भी बीच में आए हैं. और फॉर एग्जाम्पल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की काफी लीडिंग बीच में जजमेंट के बारे में एक सुप्रीम कोर्ट की बीच में जजमेंट आई थी जिसमें यह कहा गया कि सिर्फ जुडिशियल ऑफ ऑर्डर जो कोर्ट के होंगे उस हद तक कोर्ट को कोर्ट तसव्वुर किया जाएगा और उसके खिलाफ रिट्स नहीं हो सकते. अगर कोर्ट के कोई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर्स हैं, किसी और नौयत के ऑर्डर्स हैं, तो उनके अगेन रिट्स कॉम्पिटेंट हो सकती हैं. तो यहाँ पे भी कोर्ट्स ने मुख्तलिफ इंटरप्रिटेशन के जरिए इनको मुख्तलिफ सेक्शंस को और लिमिटेशंस को बीच में लिमिट किया हुआ, मगर वंस अगेन वी आर गेटिंग वेरी वेरी टेक्निकल नाउ. Actually, इसमें मैं काफ़ी टेक्निकल और काफ़ी डिटेल में भी बीच में आपके साथ सारे दोस्तों से बात की. ये तमाम के तमाम जो नुक्ते हैं, इन पे जजमेंट्स जो हैं, ये बहुत एक्सटेंसिव बीच में चीज़ें हैं और इनके ऊपर मैंने मल्टीपल बीच में लेक्चर्स को 3 या 4 लेक्चर्स ऑलरेडी बीच में रिकॉर्ड करके आई हैव ऑलरेडी मेड दम अवेलेबल ऑनलाइन. ये मैंने आपके साथ लिंक बीच में शेयर कर रहा हूँ, www.qayooms.com/lcapital है lectures.html. इसमें बात की हुई है स्पेसिफिक लिमिट, एक जनरल लेक्चर जैसे आज हम कर रहे हैं वो है, एक स्पेसिफिक लेक्चर मौजूद है कि हर रिट के बारे में सोचर हो रहा है वगैरह लैदा के बारे में क्या है, फिर एक ड्राफ्टिंग कैसे करते हैं रिट के बारे में यू विल बी एबल टू फाइंड लेक्चर्स हियर एंड तकरीबन 100 अदर लेक्चर्स एज वेल फ्रॉम अ वेरी प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव कि हाउ अ लॉयर एक्चुअली टॉक्स अबाउट इट, नॉट फ्रॉम एन एकेडमिक वन. इसकी अथॉरिटी स्लाइड्स वगैरह भी हैं. ये जो आज बीच में द डिस्कशन एंड ऑल ऑफ द स्लाइड्स दैट आई एम शेयरिंग आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड इट विद योर रिप्रेजेंटेटिव्स, इनकी पीडीएफ्स और उनके लिंक
रिपोर्ट्स वगैरह कर दी हैं, आई बिलीव दे विल शेयर दीज विद यू एज वेल, और आपसे एक दो और अ कपल ऑफ बुक्स यू माइट वांट टू रीड ऑन रिट्स, प्रोबब्ली वन ऑफ द बेस्ट बुक्स रिटन इन पाकिस्तान, और पाकिस्तान के अंदर अगर आप लॉ के ऊपर पूछें तो मेरे ख्याल में 3 या 5 से ज्यादा कोई किताबें लिखी ही नहीं गई, ओरिजिनल वर्क्स, डिसेंट वर्क्स एक्चुअली ऑन ये करके, प्रोबब्ली द बेस्ट बुक ऑन रिट्स इज जुडिशियल रिव्यू ऑफ पब्लिक एक्शंस बाय जस्टिस फजल करीम साहब रिटायर्ड, मस्ट रीड दिस बुक, रियली रियली गुड. अगर आपने टेक्निकल साइड पे देखना है, लॉ ऑफ रिट्स को इतनी खास अच्छी किताबें मौजूद नहीं है, लेकिन लॉ ऑफ रिट्स प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ये बीच में काशिफ लॉ बुक हाउस ने की हुई, आई वांट टू चेक दिस आउट, इट हैज प्रेसिडेंट्स रिट्स कैसे ड्राफ्ट होती हैं, और लोगों की हुई काफी बुरी भी ड्राफ्ट हुई हैं, वो लगी हुई हैं वहाँ पे, प्रॉब्ली द मोस्ट यूजफुल बुक यू कैन गेट देयर, मैनी इंडिया के अंदर भी हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स भी, अ लॉट ऑफ टेक्निकल स्टफ दैट इज अवेलेबल इफ यू एवर वांटेड टू गेट इनटू इट, बट फॉर प्रेजेंट और ये जजमेंट्स मुख्तलिफ नुक्तों के ऊपर भी बीच में स्लाइड्स में मौजूद हैं, बट फॉर प्रेजेंट पर्पसेस आई बिलीव this should be more than adequate for you guys. Now, if you guys have any specific questions, please do ask me. And I'll try my best to answer them. Or anything you guys did not understand and you want me to actually explain again. Sir, I'll read a question that there is in the chat from one of the students here. Perhaps वो आप अपनी discussion उसको incorporate कर लें, क्योंकि शुरू में इन्होंने बात की थी कि आपने सर मिसाल दी थी यहाँ पे MNA वाली एक, कि MNA जब elect हो जाता है तो उसके बाद उसके खिलाफ writ petition की जा सकती है, तो उनका सवाल आया कि but doesn't the question of jurisdiction come here instead of a writ, it is the jurisdiction of the election tribunal to look into the matter. जी उसके अंदर it's an interesting question. आपने बीच में जो पूछा है, what I should have pointed out is कि election petitional representation of people's act और आप जो election act है उसके तहत only the person who has participated in the election can go ahead and file an election petition. उनकी हद तक वो लिमिटेड बीच में जुरिसडिक्शन मौजूद है. हाउएवर इन द केस ऑफ एन ऑर्डिनरी सिटीजन या ऑर्डिनरी वोटर है, वहां पे बीच में अगर आप उनकी तरफ से बीच में पिटीशन जमा करवाएं तो को वारंटी की पिटीशन एंटरटेन हो जाती है. इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, इट्स नॉट टेकन अवे. और in a lot of cases wo aapki petitions ye keh ke beech mein, because of limitations ke bare mein itni zyada closely baat humne ज्यादा डिटेल के अंदर मैं नहीं गया. वन ऑफ द बिगेस्ट लिमिटेशंस ऑफ रिट ज्यूरिसडिक्शन, फायदे तो बहुत हैं इसके, इसमें डिस्प्यूटेड क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट नहीं डिसाइड हो सकते जिन चीजों के लिए आपको एविडेंस हासिल करने की जरूरत हो. अगर तो प्राइमा फेशी ऑन द फेस ऑफ इट अगर कोई डिस्क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड के चेहरे पे अगर कोई नजर आ रही है और जिसके लिए एविडेंस की जरूरत नहीं, वहां पे को वारंटी की पिटीशंस फिर भी एंटरटेन हो जाती हैं. अमूमन कोर्ट्स के मूड के ऊपर भी बीच में डिपेंड करता है. देयर इज नॉट अ लॉट ऑफ कंसिस्टेंसी इन द not a lot of consistency in election law, because कई जगह के ऊपर अगर आपने बीच में देखा होगा बेशुमार जगह के ऊपर को वारंटी की पिटीशंस को आराम से disputed question of fact consider कर कहते हुए कि जी ये तो एविडेंस का मामला है, इलेक्शन पिटीशन में हो सकता है और लिमिटेड बंदे कर सकते हैं, खारिज कर दी जाती. मगर जब कोर्ट्स डिग्रीज के मामलों के अंदर और फॉरेन नेशनलिटीज के मामलों के अंदर जब बीच में पढ़ना शुरू हुई और जहां पे एविडेंस की भी जरूरत हुई, तो वहां पे जाके कोर्ट्स ने काफी आगे जाकर को वारंट की पिटीशन एंटरटेन की और लोगों को फारिग भी किया और बेशुमार लोगों को फारिग किया. So, Aji, what I'm trying to say is it's sort of a confused thing, but MNA's MPSK against ordinary citizen, not a person who contested against them, because uske paas alternate remedy maujood hai, wahan pe beech mein co warranto ki petitions entertain ho jati. We just have one question again from the chat. And the student wants to know that ever since the lawyers movement, has there been an increase in petitions? And or rather, do you see an increase in petitions which perhaps are more frivolous in nature? And if this is your experience, he was curious to know what would be the solution. I don't think it's changed at all, because writ petition is just a remedy jo pehle bhi utilize ki hoti thi aur ab bhi hoti thi. If they're asking me ki fundamental rights ki enforcement ke liye ya kuch is tarike se, there are certain persons who sort of specialize in it and public interest mein beshumar petitions karte hain, but it's more or less the same. I mean the
the Wokala movement was not likely to actually make any difference one way or the other. जी ये दरोस्त है कि civil society की तरफ से actually चंद leading बीच में petitions वगैरह आई हैं. For example, ये orange line के ऊपर जो litigation होती रही वो एक civic society की तरफ से लोगों ने बीच में petition जमा करवाई थी, entertain हुई और उसको follow up वगैरह भी बीच में किया गया और court ने उनके फिर लाहौर हाई कोर्ट ने कम से कम उनके फेवर में, सुप्रीम कोर्ट ने उसके बाद उसको वेरी कर दिया था, ऑर्डर्स वगैरह हुए हैं. तो आई मीन रिट्स होती रहती हैं हर वक्त, मूवमेंट से पहले भी बड़े इश्यूज पे होती थी, अब भी बीच बीच में चल रहे हैं. आई डोंट थिंक देयर इज एनी सिग्निफिकेंट डिफरेंस मेड बाय द वोकला मूवमेंट वन वे और द अदर. सर ये जो इन दिस रिगार्ड एक छोटा सा मेरा भी क्वेश्चन उसमें आ गया. तो सर ये जो आपने क्लास वन में एडिक्वेट रेमेडी का जिक्र किया है, इफ देयर इज नो एडिक्वेट रेमेडी दिस इज अ प्री कंडीशन, तो वो मतलब व्हेन इट कम्स टू द डिपार्टमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट यूजुअली देयर एपीलेट अथॉरिटीज आर इन ऑफ कोर्स देयर क्लोजेस्ट विद द जेंटलमैन हु हैज टेकन द एक्शन अगेंस्ट अ सबॉर्डिनेट हु हैज फाइल्ड अ रिट अगेंस्ट. बेशुमार डिपार्टमेंट्स की अगर खासतौर पर एपलेट बॉडीज होती है, उन्होंने तो अपने बंदों का बीच में प्रोटेक्ट ही करना होता है, वो उसी को अपहोल्ड करना होता है और इट्स नॉट रियली एन एफिकेशियस रेमेडी. और हम बेशुमार दफा चीखते भी हैं कोर्ट में जाके, करते भी हैं और कहते भी बेशुमार हैं. और there are certain exceptions in law. Court basically says ke jahan pe order without jurisdiction ho ya agar bias ke sath agar beech mein hua ho ya malafide wagara on the face of the record nazar aa rahi ho to wahan pe beech mein maintain ho jati hain. ye ek tarike se mom ki naak hai. sometimes I mean courts ajeeb tarike se beech mein isko deal karte hain and I do have a problem with that as well. ki ek taraf hum petition bana ke ye keh dete hain ki ji ye jo banda hai ye beech mein biased hai, appellate authority ke paas hum isliye nahi ja rahe, usko uphold karenge, uske khilaf do char jumle bhi likh dete hain. court beech mein usko petition ko set aside karke unhi ke paas bhej deti hai ki bhai aap is petition ko decide kar le, aur uske andar humne unhi ke khilaf cheezein beshumar likhi hoti hain apni writ ko maintainable karne ke liye. So there are certain issues with this or ye department ke andar hai, but courts have tended to basically yes hai ki ji aapko hum bypass karke, because courts don't want to burden, isme ek policy ka bhi beech mein khayal mein issue aa jayega, because discretion wahan pe likha hua hai may, so it doesn't necessarily follow ke that agar deserve karta bhi hoga aapne uski beech mein madad karni hai ki nahi khas taur pe, because system to isliye bana hua hai ki har banda uth ke, hum koshish to main yahi karta honge leke sare ke sare mamlaat high court mein beech mein le jaye, मगर बेशुमार केसेस के अंदर नहीं भी बीच में बनता. और कोर्ट समटाइम्स बीच में अप्रिशिएट ये भी करते हैं, दे वांट टू गिव द अदर बॉडीज नीचे वाली जो हैं टू गो अहेड एंड डिसाइड एज वेल. इसके अंदर अमूमन यही होता है, अगर एडिक्वेट रेमेडी हो हम कोशिश करते हैं, अगर बहुत ही कोई शॉकिंग केस होता है तो वहां पे हम बीच में डेफिनेटली उनको कोर्ट्स इंटरफेयर भी बीच में कर लेते हैं, या कि अगर ओरिजिनल बंदे ने ऑर्डर ही बीच में नहीं, उसका उसकी ज्यूरिसडिक्शन ही नहीं बनती थी, या उसने हेयरिंग के बगैर अगर उसने ऑर्डर कर दिया, या कोई इस नौयत की अगर चीज वगैरह है, तो समटाइम्स कोर्ट्स डू इंटरफेयर एंड द कोर्ट्स डू से कि जी देयर इज नो पॉइंट कि जी अब को कहने को, तो कई जज साहब ये भी कह देते हैं ये आप ऑब्जेक्शन जाके आप बीच में अपील में ले लीजिएगा ना, ये अपलेट फोरम है, और वो सेट असाइड कर देगा. बट कई दफा कोर्ट्स बीच में सुन भी लेते हैं. एज आई से कि देयर इज एन आर्ट, आपको भी टेक्निकल चीजों की तो बात की ही हमने, बट देयर इज एन आर्ट टू रिट पिटिशंस एज वेल, एंड हाउ यू प्लीड इट, हाउ यू टेक इट forward before a judge, or the ability to argue a writ petition is entirely different from arguing say a suit, jahan pe evidence ki bharmar hoti hai. yahan pe to aapne koi badi shocking cheez beech mein taiyar karke beech mein judge ke samne beech mein point out karni hoti hai, ded jumle ki beech mein writ petition ka bhi argument hota hai, because factual dispute to hote nahi. if you can put the case across in a way in which basically says the judge kehta hai ki bahut zyadti hai yaar ye kis tarike se ho gaya, main agar judge is tarike se beech mein hai ki it strikes him, it's a shot that you take, khas taur pe jahan pe aapke paas already adequate remedies available ho, judgments maujood hain, Murray Brewery ki judgments maujood hain, supreme court ki bhi judgments maujood hain ki koi farak nahi padta adequate agar remedy hai, efficacious agar nahi hai, aur agar efficacious ho bhi to kai dafa wo keh dete hain कोई फर्क नहीं पड़ता, फंडामेंटल राइट्स का मामला है, वी विल इंटरफेयर,
but your chances go very very quickly down or adequate remedy aapke paas available ho. Aur kai dafa sir, for example, ek cheez main aapko jaate we want to bind ke appellate authority jaldi decide kare, ya we want to agar रीहेयरिंग करे, या कोई अगर आपकी एप्लीकेशंस कोई ऑलरेडी बीच में पेंडिंग है जो कि नहीं उन्होंने की, समटाइम्स वी वांट टू एक्चुअली हैव दैट एफिकेशियस रेमेडी अवेल हम करना चाहते हैं, लेकिन हाई कोर्ट के एक्चुअली अंगूठे के साथ हम करना चाहते हैं. कई दफा हम इसीलिए ऊपर हाई कोर्ट चले जाते हैं कि हाई कोर्ट कोई डायरेक्शन के साथ कहता है कि जितने अरसे में आपका बीच में डिसाइड कर दिया जाए, तो थोड़ा बहुत एडवांटेज वहां पे भी चला जाता है. इट्स ऑल स्ट्रेटजी एंड रिस्क. Any other questions, please? Thank you, Barrister Kim. We just have one last question. Thank you again for your time. We know we've kept you for quite a while now. But a question that our students had was, why is the High Court not similarly empowered to take suo moto notice of certain situations? And in the situations where they have attempted to do so, the Supreme Court seems to shoot them down. Yeah, because the Constitution does not allow them the suo moto power. I mean, and it's not that difficult anyways. You see, yahan pe bahut planted beech mein petitions bhi hoti hain. All that is required is for a petition to be filed, right? Supreme Court, not that I'm sure. Aap kisi ko keh sakte hain ki bhai kab petition le aana, usme kya masla. So insofar as suo moto kya out of the way jaake, aur dekhen, I am not very having seen recently aur khas taur pe movement ke baad, I mean one of the earliest suo moto case I believe Supreme Court on the basis of a letter actually liya tha kiska, Zulla sahab ka I think tha, chief justice se unka, unhone shayad beech mein liya tha, unko slavery thi wahan pe khatam karwai, bahut achhi baat. Magar yahan pe beech mein actually fir suo moto ke upar what you have to देंगे. So do you want your country to be run on the whims of actually various different judges? Or is tarike se aapko beech mein kar sakte hain agar ek zamane mein Islam ke andar agar aap baat kare to qazi ka concept hai, aap kahin bhi adalat beech mein laga le ya kuch is tarike se. But agar aap rule of law ke beech mein baat kar rahe hain to uska structure aur uski ability aur petition hona aur kisi ki whims ke upar, aur I am not a big fan of suo moto powers because suo moto powers actually I think is contrary in a sense are contrary to rule of law as well, because the judge has already prejudged the matter. He thinks that this is something that requires interference. और अगर और उसके बाद फिर उसको अदरवाइज कन्विंस करना कि नहीं जी सर इस तरह नहीं है इस तरह, उसको फिर वो सुनता नहीं है. Or I've actually defended a lot of suo moto matters in the Supreme Court as well, and I'd my opinion of suo moto exercise or khas taur pe agar judge sahab ka kisi ke again zehen beech mein ban gaya hua to Supreme Court se agar suo moto ke andar agar uske against agar koi findings wagera agar koi record ho jati hai to usko niche se to nahi kahin par insaaf milne laga na, uska niche trial court ka, appellate court ka, revisional court ka, high court ka, writ ka, right sare ka sara aapne khatam kar diya. So why should the High Court go ahead and interfere? Is tarike se, so I would not be that much in favor of suo moto powers being given to the High Courts at all. Aap petition kar dijiye agar aapko koi issue hai, court ko convince kijiye, usme kya mamla hai. Judge ki whim ke upar to nahi chalna chahiye mamla. Awam ki whim pe agar awam ke beech mein petitions ke upar chale, and if you feel so passionately about a particular issue, by all means commit to it or court ke andar beech mein petition leke jaiye. Pay me fee, shayad main muft mein hi kar lu agar acha beech mein ho. Bilkul theek hai sir, bilkul theek sir, thank you so much. And I think sir, one last question which our students it's something that they would all want to know ke aapne sir mashallah jis tarah you've been involved in different institutions, aap mukhtalif achhi jagahon se padhkar bhi aaye hain. यहाँ पर भी बच्चे इसी तरह जानना चाह रहे हैं सर कि किस तरह उनकी जो अब ये एक स्टूडेंट लाइफ है, एकेडेमिया के अंदर लाइफ है, इससे अब उन्होंने ट्रांजिशन करके जो प्रैक्टिस में आना है,
आपके नजदीक सर क्या वो इम्पोर्टेंट तरीन क्या चेंजेस होंगी कि बतौर स्टूडेंट वो अपने आप को बदल के प्रैक्टिस के लिए तैयार कर सकें, क्या चीजें हैं जो उनके जहन में होनी चाहिए प्रैक्टिस में आते हुए? सर सर आई ब्रीफली टच ऑन दिस, इसके ऊपर एक डिटेल लेक्चर मैंने ऑलरेडी रिसेंटली अपलोड बीच में करके काफी बीच में अपलोड किया हुआ है कि हाउ यू प्लान योर फर्स्ट फ्यू इयर्स इन द करियर और इफेक्टिवली आपको कैसे करना चाहिए और द लास्ट फ्यू इयर्स ऑफ योर लीगल एजुकेशन एज वेल आपको कैसे करना चाहिए. द थिंग इज प्रैक्टिकली आपको दो चार चीजें वगैरह बताऊंगा. The skills which are required to, unfortunately, our legal system, kuch, legal education ka system, kuch is tarike se beech mein, I think somewhat out of date or beech mein hai ki skills ke upar focus nahi hota, whereas law is completely entirely a skills based profession. So, aapko beech mein apne skills ko initially aakhri saalon ke andar develop karna hoga, ability to speak, ability to think like a lawyer. These skills, ye jo sari ki sari cheezein hoti hain. एग्जाम पास करना या एकेडमिक साइड के ऊपर काम करना इज एंटायरली डिफरेंट फ्रॉम व्हाट द व्हाट इसको कहते हैं लॉयर डज इन कोर्ट. कोर्ट के अंदर जाके तो यू हैव टू कम टू द पॉइंट एंड ट्राई टू मेक अप द थिंग इन अ वे इन व्हिच यू कैन विन योर केस, गेट दिस जेंटलमैन जो वहां पे बीच में बैठा हुआ है उसके क्या बीच में तरीके हैं, उसको कैसे आपने रीड करना है, उसको आपने कैसे लेके लीड करना है एंड ट्राई टू गेट हिम टू पास एन ऑर्डर इन योर फेवर एंड अगेंस्ट द अदर पार्टी. आखिरी सालों के अंदर ये जबकि आपका एक कॉलेज के अंदर तो यही बीच में होता है कि ज्यादा से ज्यादा नंबर किस तरीके से बीच में हासिल करने और effectively how you go ahead and it's all academic, it's not as practical as jo yahan pe wo karne ke liye to break yourself into this career is very very important ke aap aakhri saalon ke andar internships karni shuru kare. It is very very important ke you try to figure out ke aapko ye profession pasand hai bhi ke nahi. aap llb aur llm karne ke baad agar aake mere paas aise bhi log beech mein aaye england se degreeyan karke aaye and once they finally came into the actual practice they turned around and they said ki ji hame to ye pasand hi nahi, ye hamare se bardasht nahi hota, and they left the profession. Now aapke liye important isliye bhi hai internship karna aur beech mein internship ka ek fayda to ye hoga mukhtalif vakeelon ke sath interact karenge to jab baad mein naukri chahiye hogi to you would know where to go. Dusra, it will motivate you, it will show what exactly we do, hum kis tarike se beech mein kaam karte hain. Justice Mansoor Ali Shah Chief, jaise ke court mein aap beech mein pesh hue case argue karte hue aapne beech mein dekha wo kis tarike se hai, you want, aapka bhi beech mein dil chahega ki main bhi is tarike se karu, main is tarike se beech mein kiya jata, aapko motivation hogi and it will give you an ability to approach problem solving, because hamare academic side ke upar unfortunately problem solving ki taraf zyada tar beech mein focus nahi kiya jata aur ye skills nahi beech mein logon ke develop kiye jate. End mein main aapko sare doston ko ye beech mein kehna chahunga ki if you ask me by far this is the best profession that there is. I absolutely love and adore this particular profession. I would recommend aap aaye hain yahan pe iske andar isko agar aap profession ke taur ke upar agar aap treat karenge this is the most fulfilling profession there is. Agar main banker hota to mere se actually bistar se bahar roz na nikla jata, I would be bored. It's the most challenging profession mentally, it pays you, if you're good it pays you well, isme itni job satisfaction hai that you will absolutely adore it. So isko but experience agar aap beech mein karenge, iske highs and lows agar aap beech mein dekhenge, because initially aapko profession mein bahut pehle 5 saal kisi ne nahi paise aapko dene, har bande ne aapko exploit karna hai, it's an uphill struggle और काफी लड़ाई मार कुटाई करके आपको यहाँ पे इस प्रोफेशन के अंदर बीच में जगह वगैरह कोई मिलती है एंड यू गेट एनीवेयर बट आई मीन आई डेफिनेटली रिकमेंड आपने आप सारों ने चूज तो किया है मगर इसको प्रैक्टिकल साइड से भी एक्सपीरियंस करेंगे दैट विल इंप्रूव योर एबिलिटी टू एकेडमिक साइड के ऊपर भी बीच में प्रैक्टिकल जब आपकी आंखें थोड़ी सी खोलेंगे. आई होप दैट आंसर्स योर क्वेश्चन. Perfect, sir. Thank you. I think Naima and Sir Usman sir will conclude the session as well. Sir, very kind of you, sir, for sparing time for our students. Sir, it's my pleasure, sir. It was an honor for the School of Law and Policy to host you in this session, especially in this pandemic, to have offered them the kind of advice and skills which they are going to need in their practical
लाइफ, ये जो अभी आपकी ऑडियंस है इसमें मोस्टली वही लोग थे जो अपने फाइनल सेमेस्टर में, उनके लिए बहुत ज़्यादा इसकी यूटिलिटी होगी. और फिर सर ने ग्रेशियसली शेयर्ड लिंक्स ऑफ हिज लेक्चर्स विद यू, एंड नेचुरली यू कैन यूटिलाइज दोस लेक्चर्स टू. और फिर हम जो है मज़ीद फ्यूचर में वी वुड लव टू see him face to face once the lockdown is lifted, so we would love to invite him to our university. Inshallah, sir. बहुत अच्छा session रहा. We had actually everybody learned a lot. हम लोग we were educated by your insightful thoughts about the law of the day. So actually, जिस तरह आपने उनको पढ़ना सिखाया है, I'm sure it was quite fulfilling experience for everyone. Thank you so much. Honor for me, sir. Thank you. Thank you, sir. Just to echo what Dr. Usman said, thank you so much for, especially for being so generous with your time and allowing us to have such an interactive and frank session. It was truly a pleasure. And once again, we hope to have you at SLP in better times so we can host you properly. Thank you very much, ma'am. This is for everybody else, for our participants. This brings us to an end to today's webinar. Thank you all for your participation, and have a wonderful Eid break, and we hope to see you all very soon. Thank you. Thank you again. Thank you.